All right, and it is 4 p.m. And as promised, we are here to start with you absolutely on time. I hope you are absolutely ready. You have all the things that I asked you to collect. And maybe you also have some notepad and pens or ready, anything to make some notes on. And be ready to learn. Okay? So this session is brought to you by Cord Life, which is one of India's leading stem cell banks. To introduce myself, my name is Sonali Shivlani, and I'm a pregnancy consultant from Mumbai. I have been working in this space for almost 16 years. You're going to be hearing a lot more from me later in the session, but now I would like to invite our very special speaker for today, Dr. Binal D. Shah. Dr. Binal has been the past president of the Baroda Obs and Gynac Society. She is a gold medalist. She has been practicing, in the field of obstetrics since almost 20 years. Her key focus interest area, of course, I would say women, pregnancy, babies, but I think she's going to say laparoscopy. So we'll say her key interest area is women and women's health, and a special focus on laparoscopy. She has been awarded the Wonder Woman of Vadodara by Radio City. And she has been appreciated by Sri Rupanji for her women health awareness activities, which is why I said Dr. Binal has a special interest in women. So I'm going to stop talking now and over to you, Dr. Binal. Thank you for your very valuable time and joining us today and helping all the mothers learn so much with all the knowledge that you have to share. Over to you, Doctor. Thank you so much, Sonali. Thank you for those lovely words. Good afternoon, everybody. And I bring greetings from Dwarkesh Hospital, your very own hospital, where we have care with compassion and competence. So hope all of you are keeping well. Now, this session is a tribute to motherhood. So first of all, let me congratulate all of you who are the would-be mothers or are already new moms. But then there are a lot of queries in your mind. So that is why we want to connect to you, and maintaining safe social distance, we want to be still in very close contact with you for all your queries. So God could not be everywhere, and that is why he has made mothers, right? So no relation in this world is as beautiful, pure and selfless as a mother and a child. Now, a woman, all of you agree, undergoes lot of changes when she is pregnant. जब एक लेडी प्रेग्नेंट होती है तो उसके शरीर में काफी सारे बदलाव आते हैं बिकॉज एक नई जान उसके अंदर पनप रही है राइट अ न्यू लाइफ शी इज गोइंग टू अबाउट टू बी डिलीवर और बॉर्न सो इन दिस प्रेजेंटेशन वॉट आई एम गोइंग टू कवर इज द सिम्टम्स जो प्रेगनेंसी में आपको कुछ लक्षण और जिसके बारे में आप कंफ्यूज हैं आप नहीं जानते क्या करना चाहिए फूड एंड डाइट के लिए हमारे पास बहुत ही एक्सपर्ट आज मिस सोनाली है फ्रॉम मुंबई सो शी विल टेक केयर अबाउट द डाइट एंड द एक्सरसाइज पार्ट आई विल ऑल्सो ट्राई टू आंसर फ्यू ऑफ योर क्वेरीज आपके दिमाग में जो काफी प्रश्न होते हैं और कई बार इस लॉकडाउन के सीजन में छोटी छोटी प्रश्नों के लिए आप हमारे पास नहीं आ सकते तो उसको आपका जवाब आपको मिल जाएगा एंड डोंट फॉरगेट कई बार क्या होता है कि डिलीवरी के बाद मदर अपने आप को भूल जाती है सो दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट यू नीड टू गेट बैक इन शेप फिजिकली मेंटली सो पोस्ट डिलीवरी केयर इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट नाउ कमिंग टू द फर्स्ट सेशन द फर्स्ट पार्ट दैट सिम्टम्स कई बार ऐसे चिन्ह और लक्षण होते हैं तो हमारी काफी सारी मूवीज में आपने देखा होगा पिक्चरों में कि मतलब हीरोइन को अगर उल्टी आई तो समझो कि भाई प्रेग्नेंट है राइट सो दैट कॉमन इज द सिम्टम प्रेगनेंसी में उल्टी जैसा महसूस होना वॉमिटिंग होना एसिडिटी होना ये बहुत कॉमन है खास करके पहले 3 महीनों में तो उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि थोड़ा थोड़ा करके खाएं लाइक हैव स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील्स अगर आप सॉलिड फूड नहीं खा पा रहे हैं तो यू कैन गो फॉर सम लिक्विड या मिल्क शेक या लस्सी वगैरह अगर आपको डॉक्टर कुछ दवाई देते हैं वॉमिटिंग कंट्रोल करने के लिए तो वो भी आप जरूर ले सकते हैं सुबह सुबह अगर लिक्विड से आपको ज्यादा वॉमिट होती है तो आप टोस्ट या बिस्किट या ऐसा कुछ ट्राई कर सकते हैं पर मतलब कई बार क्रेविंग होगा पर प्लीज अवॉइड अनहाइजीनिक ऑयली फूड्स तली हुई चीजें बहुत मिर्ची ये सब चीजें आप अवॉइड करें दूसरा एक कॉमन कंप्लेंट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इज कॉन्स्टिपेशन
कब्ज कब्ज होना, पेट साफ ना होना, तो इसमें ये जरूरी है कि आप जरूर लैट्रिन में जोर ना करें, बहुत लंबे समय लैट्रिन पे ना बैठें। और इसका ये सॉल्यूशन है कि आप जितना हो सके पानी ज्यादा पीजिए, खास करके अभी गुजरात में आप लोग सब जानते हैं कि 45 डिग्री टेम्परेचर से ऊपर जा रहा है, तो कम से कम 3-3.5 लीटर पानी पीजिए। और फ्रूट्स और सैलड, कच्ची चीजें वगैरह भी अच्छे से चबा के ज्यादा खाइए। और इस कोरोना के माहौल में मैं बताऊंगी कि यू हैव टू वॉश योर वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स वेरी वेल, अच्छे से उनको धो के, और इवन चाहे तो थोड़ा खाने का सोडा भी उसमें डाल सकते हैं, बट वॉश योर वेजिटेबल्स प्रॉपरली एंड देन यू कैन कंज्यूम इट, राइट। दूसरा एक कॉमन कंप्लेन सिम्टम लक्षण जो देखने में आया है, दैट इज के हल्का सा चक्कर जैसा आना, डिजीनेस फील होना, तो उसके लिए आपको मतलब थोड़ा, आप थोड़ी देर अगर बहुत लंबे समय से खड़े हैं तो थोड़ी देर बैठ जाइए, साइड में करवट ले लीजिए, और जो अभी पहले बताया गया कि उस तरह से ड्रिंक मोर वाटर, और बहुत ज्यादा धूप में एक्सेसिव एक्सपोजर टू द सनलाइट इज टू बी अवॉइडेड। अच्छा, दूसरी एक कॉमन कंप्लेन जो लेडीज करती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इज अबाउट बैकिंग, राइट। सो फॉर बैकेक प्रिवेंशन व्हाट इज मोर इम्पॉर्टेंट इज द अर्गोनॉमिक्स, द पोस्चर्स, मतलब आप सही तरह से खड़े रहें, लाइक स्टैंड प्रॉपरली विदाउट यू नो हैविंग योर टमी बल्ज, कीप योर स्पाइन इरेक्ट, सीधे खड़े रहें, क्योंकि आपका पेट तो आगे आने ही वाला है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, सो वी डोंट वॉन्ट योर स्पाइन टू हैव एक्सेसिव कर्वेचर। देर इज ऑल्सो स्लीपिंग पोजिशन विच इज बींग डेमोन्स्ट्रेटेड, इस तरह से आप करवट लेके सोएं, जब आप आएंगे द्वारकेश में तब नर्स को भी बोलेंगे कि अगर आपको नहीं समझ आया तो वी कैन डेमोन्स्ट्रेट हाउ यू शुड स्लीप। सो 3 महीने प्रेगनेंसी हो जाने के बाद साइड में करवट लेके सोएं, स्लीप इन अ लैटरल पोजिशन, ऑलवेज सिट विद अ प्रॉपर सपोर्ट, प्रेफरेबली अ लिटिल हाई बैक चेयर फॉर द सपोर्ट, स्पेशली दिस इज फॉर द वर्किंग लेडीज। आप में से काफी सारे वर्किंग कर रहे हैं ऑफिस में, या तो इवन वर्किंग फ्रॉम होम फॉर सिटिंग फॉर प्रोलॉन्ग आवर्स ऑन द लैपटॉप, सो प्लीज हैव योर बैक सपोर्टेड, राइट। और अगर आपको नीचे से कुछ उठाना है, इफ यू वॉन्ट टू पिकअप एनीथिंग, डोंट बेंड फ्रॉम द स्पाइन, आप घुटनों से मुड़ के बेंड फ्रॉम योर नीज एंड देन पिकअप द थिंग, एंड प्रेफरेबली इट शुड बी लेस देन 5 kg, सो डोंट लिफ्ट हैवी वेट। दूसरी एक कॉमन कंप्लेन है, पीपल आर कंप्लेनिंग ऑफ लेग क्रैम्प्स, पैरों में खिंचाव आना, सो उसके लिए वन थिंग इज लाइक यू हैव टू हैव अ प्रॉपर फ्लेक्शन एट दी एंकल जॉइंट, एंकल से आप अपने पैर को, पंजों को ऊपर नीचे करें, इवन प्रॉब्ली सोनाली विल कवर दिस इन हर सेशन। एंड अनदर इंपॉर्टेंट थिंग इज अबाउट द डाइट, एडिक्वेट कैल्शियम एंड विटामिंस इफ वी गिव, देन आपको लेग क्रैम्प्स कम होंगे। देन रिगार्डिंग द ब्रेस्ट कम्फर्ट, काफी सारी लेडीज को स्पेशली इन द अर्ली पार्ट ऑफ द प्रेगनेंसी दे स्टार्ट डेवलपिंग सम टिंगलिंग या माइल्ड पेन, हल्का सा दर्द या कुछ चुभन जैसा इन द ब्रेस्ट, विच लेट मी सी से इज इट्स अ नॉर्मल फिजियोलॉजिकल चेंज, ये एक नॉर्मल बदलाव है जो आपके शरीर में आता है, बिकॉज आपकी ब्रेस्ट धीरे धीरे ब्रेस्ट फीडिंग लैक्टेशन के लिए तैयार हो रही है। सो ब्रेस्ट थोड़ी बड़ी हो सकती है साइज में, टेंडर, और एरियोला का मतलब है जो निप्पल के आजू बाजू का जो एरिया है, द एरिया विच इज डार्कर अराउंड द निप्पल, दैट इज कॉल्ड एरियोला, उसकी साइज थोड़ी बढ़ेगी। और 8वें 9वें महीने की जो प्रेग्नेंट लेडीज है, 8th-9th month गोइंग ऑन, प्लीज चेक दैट योर निप्पल हैज टू बी इरेक्ट, मतलब अंदर की तरफ ना हो, आपके निप्पल ऊपर की तरफ होनी चाहिए, सो दैट इट इज कन्वीनियंट टू ब्रेस्ट फीड, एंड ऑलवेज वेयर अ सपोर्टिव ब्रा। Sometimes females have sleeplessness or disturbance in sleeping, so रात के टाइम पे आप लोग टी, कॉफी और एरेटेड ड्रिंक्स तो मैं हमेशा मना करती हूँ, ऑलवेज आस्क प्लीज डोंट टेक फिजी ड्रिंक्स एट नाइट एट एनी टाइम एंड टी कॉफी इन द इवनिंग्स, बिकॉज इससे आपकी स्लीप डिस्टर्ब होती है। वार्म मिल्क इज अ गुड ऑप्शन, और हल्का सा आप नहा लें, वार्म बाथ तो खैर, बट नॉर्मल टेम्परेचर बाथ शुड भी ऑल्सो फाइन। एंड दोपहर को बहुत ना सोए, लाइक सम लेडीज हैव अ हैबिट कि आफ्टरनून में दे स्लीप फॉर 2-3 आवर्स, सो इतना नहीं, आफ्टरनून में 1 आवर रेस्ट इज मोर देन इनफ, राइट। दूसरा एक बहुत कॉमन कंप्लेन है कि भाई इचिंग हमको आ रही है पेट पे, वी हैव इचिंग, व्हाट अबाउट माय स्ट्रेच मार्क्स, सो फ्रैंकली स्पीकिंग यू नो स्ट्रेच मार्क्स कैन नॉट बी टोटली अवॉइडेड, मतलब इट इज समथिंग कि ये आपके मदरहुड का एक मेडल है ऐसा समझ लीजिए, पर हाँ आप जरूर स्ट्रेच मार्क्स को थोड़ा कम कर सकते हैं अगर आप अपनी स्किन को सॉफ्ट एंड मॉइस्ट रखें, विथ यू कैन यूज स्ट्रेच मार्क क्रीम्स, यू कैन यूज बायो ऑयल, विटामिन ई ऑयल, कोकोनट ऑयल, ये सारी चीजों से आप स्किन को सॉफ्ट रखेंगे तो उसपे स्ट्रेच मार्क्स कम आएंगे। मैंने जैसे अभी कहा था यू हैव टू अवॉइड हार्ड ड्रिंक्स, अवॉइड स्मोकिंग, एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो हमें शायद
कुछ लोगों को नहीं पता है कि पैसिव स्मोकिंग, मतलब सपोज आपके हस्बैंड या घर में कोई स्मोक करते हैं, देन दैट पैसिव स्मोकिंग इज ऑल्सो हार्मफुल टू द चाइल्ड एंड यू, सो उसको भी आप अवॉइड करें. लिफ्टिंग हैवी वेट्स, वेयरिंग हाई हील्स इज टू बी अवॉइडेड. और कुछ क्रेविंग्स होना, कुछ चीजों खाने का बहुत ज्यादा मन करना, यू नो यू कैन हैव लाइक क्रेविंग फॉर स्वीट्स और क्रेविंग फॉर सार थिंग्स, सो ऑल दीज क्रेविंग्स आर नॉर्मल, बट प्लीज डोंट गो फॉर अनहेल्दी फूड. रोड साइड फूड मत खाइए. हाइजीन, मतलब कोरोना वायरस के साथ, कोरोना वायरस ने बहुत बुरा तो किया पर साथ में अच्छी चीज ये है कि लोगों को हाइजीन के पाठ बहुत पढ़ाए हैं. मतलब यू हैव टू हैव मेंटेन हाइजीन एंड प्रॉब्ली दैट इज द बेस्ट प्रोटेक्शन अगेंस्ट ऑल इलनेस, राइट. दूसरी एक कॉमन चीज देखने में आई है रिगार्डिंग मूड स्विंग्स. कई बार फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, यू नो समटाइम्स हैप्पी समटाइम्स सैड, तो ये सारे मूड चेंजेस फीमेल्स में आ सकते हैं. रादर देन डिलीवरी आई हैव सीन मोर इन द पोस्टमार्टम पीरियड, लाइक डिलीवरी के बाद मैंने काफी सारे लेडीज में ये चेंज देखे हैं. सो यू हैव टू यू नो बी कम्युनिकेटिव, टॉक विथ योर स्पाउस एंड रीडिंग गुड बुक्स एंड पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड, listening to good music, relaxing, ये सब चीजें is important. So take care of your mood also and avoid seeing or horror movies and tragic shows. पैरों में सूजन, swelling of the feet is a common symptom, खास करके in the 9th month of pregnancy. So if it is developing early, please draw your attention of your doctor. आप जरूर बताएं कि मेरे पैरों में सूजन आ रही है मैडम. So we'll pay attention because कई बार it can be a symptom of high blood pressure. राइट. दूसरा हाई लो प्रोटीन, अगर प्रोटीन की कमी है शरीर में तो भी इस तरह से आपको स्वेलिंग आ सकती है, बट डेफिनेटली ब्लड प्रेशर नीड्स द फर्स्ट चेकअप. सो ऑलवेज डोंट हैंग योर फीट, आप पैर लटका के मत बैठे. पैर आप अपने स्टूल या चेयर पे सपोर्ट कर सकते हैं. यू कैन यूज अ पिलो, रात को सोते समय आप तकियों के ऊपर भी पाव रख सकते हैं. सो इस तरह से यू कैन टेक केयर ऑफ योर स्वोलन फीट, राइट. और यूरिन टेस्ट जरूर कराएं. अगर आपने कोई टाइट पैर में पहना हुआ है पायल वगैरह तो उसको रिमूव कर दीजिए, राइट. रिगार्डिंग द फूड एंड डाइट आई विल जस्ट रश अप बिकॉज यू नो सोनाली इज गोइंग टू कवर इट वेरी वेल. सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट योर डाइट हैज टू बी बैलेंस्ड, इट हैज टू बी अ परफेक्ट फूड पिरामिड, और उसमें प्रोटीन की मात्रा जरूर अच्छी होनी चाहिए बिकॉज प्रोटीन इज द बिल्डिंग ब्लॉक फॉर योर बेबी. योर अ न्यू लाइफ, अ न्यू बॉडी इज बीइंग फॉर्म्ड एंड उसमें प्रोटीन सबसे ज्यादा जरूरी है. सो दीज आर द इमेजेस जिसमें से आपको प्रोटीन ज्यादा मिलेगा. सीरियल्स वाली चीजें, मल्टीग्रेन, ये सब चीजें जरूर खाएं. फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स भी डेफिनेटली यू हैव टू गिव अ प्रॉपर प्रपोर्शन एंड यू हैव टू हैव अ प्रॉपर कैल्शियम इन योर डाइट फॉर द बोन्स. हड्डियां बच्चे की भी और इवन आपकी भी मजबूत रहें उसके लिए मिल्क इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड अदर कैल्शियम रिच प्रोडक्ट्स. And this was about the green leafy vegetables, the iron rich source. अपने यहाँ इंडिया में almost 80% females are anemic. Anemic का मतलब है कि hemoglobin 10 ग्राम से कम होना. So hemoglobin कम होना is not good because अगर आपके अंदर खून कम है, if you have less hemoglobin, how you expect that your baby is going to be healthy with a good hemoglobin? राइट. सो एंड प्लस माइंड वेल, आपको डिलीवरी के समय आपके शरीर में से खून जाने वाला है. देयर इज अ गोइंग टू बी अ ब्लड लॉस इन द डिलीवरी, सो यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड विद एटलीस्ट हेमोग्लोबिन ऑफ 11 ग्राम्स. प्लस आपको डॉक्टर इवन थैलेसीमिया का चेकअप कराएंगे. दैट आई डू इट इन ऑल माई फीमेल्स. सारे पेशेंट्स को हम लोग थैलेसीमिया, सिकल सेल, वो सब चेक करवाते हैं. लिटिल अमाउंट में शुगर इज टू बी यूज इन लेस क्वांटिटी. फैट्स आर टू बी यूज हेल्दी फैट्स लाइक घी इज फाइन. ऑयल को आप रिस्ट्रिक्ट करें, राइट. और नेचुरल तरीके से जितना मिलता है उतना आप शुगर वगैरह ले सकते हैं. प्लीज रिस्ट्रिक्ट योर सॉल्ट, एज आई टोल्ड, एटलीस्ट 3 liters ऑफ वाटर. सो दीज वर द टिप्स रिगार्डिंग डायट. आई एम नॉट गोइंग टू कवर दिस इन मच डिटेल, बट प्लीज अवॉइड थिंग्स विद प्रिजर्वेटिव्स. फिर फ्राइंग अवॉइड करें, रीहीटिंग, माइक्रोवेव का ज्यादा यूज मत करें. सो स्टीमिंग इज वन ऑफ द गुड मेथड्स विच यू कैन यूज. एंड अवॉइड एक्सेसिव स्पाइसी ऑयली फूड. अवॉइड एनी फास्टिंग. नाउ रिगार्डिंग द वेट गेन, क्योंकि प्रेगनेंसी में हर एक, दिस इज द ओनली टाइम इन द लाइफ जब लेडी इज हैप्पी अबाउट हर वेट गेन, राइट. So your next question will be that why Dr. Beenal is getting our weight checked every time and how much weight should be we gaining. So what we expect ke pehle 3 mahino mein aapka 1 kilo weight badhega to that's okay. But after that, like 4th month onwards, I want that at least you should be gaining 1 kg minimum every month. And so total weight gain of at least 10 to 12 kg is normal during pregnancy.
up to 15 kg is also allowed. But if you are gaining very less weight or gaining excessive weight, then also it is a time to worry. बहुत कम वजन बढ़ा है आपका या तो बहुत ज्यादा बढ़ा है तो भी इस बारे में वी नीड टू डिस्कस राइट. रिगार्डिंग क्लीनलीनेस, आपको अपना हाइजीन अच्छे से मेंटेन करना है, खास करके जब डिलीवरी का टाइम, वैसे तो थ्रू आउट द प्रेगनेंसी बट स्पेशली व्हेन द डिलीवरी इज नियर बाय, बिकॉज इवन डेंटल इन्फेक्शन, यूरिन इन्फेक्शन, इन सब चीजों से देर कैन बी अ पॉसिबिलिटी ऑफ अ प्री टर्म लेबर राइट. एंड प्लस व्हेन यू आर गोइंग टू टेक केयर ऑफ अ स्मॉल टाइनी बेबी, प्लीज ट्रिम योर नेल्स. So no need to have long nails when you have a tiny baby to take care. Regarding the breast care, you have to wear a well-fitting bra, low heel shoes, tight clothes nahi pehne, and obviously Baroda ki weather ke hisab se, climate change ke hisab se you have to wear. Now coming to the point of sex and pregnancy, like you might have this query but you might not be, you know, asking it. So please be frank and you can discuss these points with us. Aapko jhijak nahi rakhni chahiye. Now about the sexual relation, every patient is different. For every patient we have different advice. Normally hum log first 3 months or last 2 months sexual relation ke liye hum log mana karte hain. And specially I would ask the ladies who have had unexplained bleeding, agar unka placenta niche ki taraf hai, they have a low lying placenta, if they have a history of a preterm labor in the past pregnancy, if they have twins. So in those cases, throughout 9 months, I will request don't have sexual intercourse, but you can enjoy physical intimacy with your partner. But no intercourse. But agar normal pregnancy hai, to with the doctor's advice, you can have sexual relation, guarded sexual relation after 4th month till the 7th month, right? Now coming to the work and pregnancy, मतलब अपनी यहाँ की जो ladies हैं, they are, you know, a very active part of the family, and either they are a working mother or even if they are a housewife, they have lot of work to do. So इसमें work has to be in moderation. बहुत ज्यादा heavy work नहीं करना है, limit में work करना है, so that you have adequate time for resting as well. Plus if your health does not allow, अगर आपको कोई तकलीफ है, जैसे high blood pressure है, hemoglobin कम है, बच्चा नीचे आ गया है, ऐसा कोई भी complication है, then you have to avoid having heavy work, right? Now coming to the office work, like suppose there is a sedentary kind of work, suppose एक ही जगह पे आपको बैठ के घंटों तक आपको काम करना है कंप्यूटर पे, so in that I would advise that you should be, you know, changing your posture, like थोड़े थोड़े समय पे आप बीच में खड़े हो सकते हैं, go for a walk inside the office as well, so you should change your posture regularly, and plus travel के समय आपको care रखनी है, right? Now this was regarding the morning sickness we have discussed. Okay, fine. Now what is important, like during pregnancy and work, that you have to also have a proper posture, adequate water, moderate exercises, but avoid long distance journey, avoid crowded transport, or specially abhi to matlab lockdown ke season mein to as such long distance travel is not advisable, but even in the city don't go for any unnecessary traveling or shopping, right? And avoid crowded transport, because dhakka mukhi mein lot of you know, you can get a jerk or there can be some infection which is transmitted. Now regarding the medications, so why medications are important is that because our diet cannot be, you know, 100% foolproof. So we need certain supplements, and especially our diet may be deficient in certain vitamins, iron, calcium. So if we take it in proper proportion, agar hum sahi matra mein dawaiyan doctor ke advice ke hisab se lete hain, so apni health bhi achhi rahegi aur bacche ki bhi. So what we are targeting is that we want to, you know, cover up all the deficiencies which a mother might have, and we want to ensure a healthy baby with a healthy mother. So folic acid is a must in the first 3 months. Iron, calcium hum log aapko dete hi hain from the 4th to not only the 9th month. Mind well, most of the ladies, they forget themselves after delivery. Delivery ke baad aapko apne aapko bhulna nahi hai. Minimum for 3 months after delivery, you should continue taking iron and calcium, jisse ki blood loss hua hai, whatever blood loss has happened, wo recover ho jayega, and you will not have backache. Kamar mein dard nahi hoga if you take calcium for minimum 3-4 months after delivery. It is very important. और अगर आपको कोई दवाई नहीं सूट करती है, please contact the doctor. We can change the medicine for you, right?
there will be certain vaccines injections, जैसे tetanus injection आता है, Tdap आता है injection, even we are giving flu vaccines. तो वो जैसे जैसे time आएगा, whenever it is appropriate, we will advise. Now this is the month for your vaccine. और कुछ RH negative blood group वाली mothers हैं, we will advise them NTD injections. There are certain blood tests which we undergo during the pregnancy. So in the Dwarkesh Hospital, we have a proper protocol for all the pregnant ladies, and we are getting done your hemoglobin in the minimum 3 times during the pregnancy, that your hemoglobin should not drop. We keep on checking for your diabetes. We do certain tests like double marker test, you must have known, that is for screening for Down syndrome. So there are many tests, काफी तरह के test blood के और urine के हम लोग आपके करवाते हैं, just to make sure कि भाई आप भी healthy हैं और अंदर बच्चा भी अच्छे से develop हो रहा है, right? Regarding sonography, कुछ लोगों में अभी भी गलत मान्यता या myth है कि sonography is harmful. So let me be very clear, sonography एक ultrasound waves है, it is not X-ray. इसमें कोई रेडिएशन या कोई किरणें नहीं आती हैं. सो सोनोग्राफी इज टोटली सेफ फॉर यू एंड द बेबी. मोस्टली हम लोग 4 to 5 सोनोग्राफीज करते हैं थ्रू आउट द प्रेगनेंसी, डिपेंडिंग कि किस तरह से रिक्वायरमेंट है. जैसे 2.5 महीने पे, 2 महीने पे, 3 महीने पे, 5, 8 और 9, राइट? सो दिस इज द रूटीन प्रोटोकॉल. बट कुछ प्रेगनेंट लेडीज में हमें सोनोग्राफी ज्यादा बार करनी पड़ सकती है, डिपेंडिंग अगर बच्चे का ग्रोथ अच्छा नहीं हो रहा है, अगर पानी कम है, अगर ट्विंस है. So in certain situations, we might have to do sonography more frequently, right? And so sonography is totally safe. It gives us lot of information about your baby, how the baby is developing, how is the water around the child, is the baby getting adequate nutrition, is there any cord around the neck, right? आप मेरी बात समझ रहे हैं कि भाई बच्चे का अंदर विकास कैसा है, उसके आजू बाजू पानी कैसा है, बच्चे में कोई abnormality जो बोलते हैं, anomaly, ऐसा कुछ नहीं है, और बच्चे को सही मात्रा से ब्लड मिल रहा है, उसके गले में नार नहीं है. सो ये सब चीजें हम जरूर चेक करते हैं, पर हम लड़का है या लड़की है इसको हम सस्पेंस ही रखते हैं, राइट? नाउ कमिंग टू द इम्यूनाइजेशन, टेटनस जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया. डॉक्टर विजिट्स, सी रूटीनली हम लोग आपको टिल द 6 मंथ ऑफ प्रेगनेंसी वी कॉल यू वंस इन अ मंथ, महीने में एक ही बार बुलाते हैं 6 महीने प्रेगनेंसी होने तक. उसके बाद 7वें-8वें महीने पे इफ रिक्वायर्ड तो हम 15-20 दिन में एक बार, 9वें महीने में हर हफ्ते. So in the 9th month, you have to come to me every weekly. And definitely in case of emergency, आप कभी भी आ सकते हैं. 24 hours, Dwarkesh Hospital is open in your service. So any doctor who is in the obstetric field, 24 hours, we can provide you emergency service, even in lockdown, even in any crisis situation. राइट? सो आप प्लीज बी रेस्ट एश्योर, बिल्कुल डरे नहीं कि भाई अभी लॉकडाउन है, अगर हमें रात को आधी रात को दर्द हुआ, पानी गिरने लगा तो हम क्या करेंगे. आप अगर आपके घर पे व्हीकल है तो उसमें, नहीं तो 108 की सहायता लेके यू कैन कम टू द हॉस्पिटल इवन इन द मिडल ऑफ द नाइट. यू विल बी अटेंडेड बाय अवर स्टाफ डॉक्टर एंड एज रिक्वायर्ड दे विल कॉल मी और द अदर ऑब्स्टेट्रिशियन ऑन ड्यूटी. तो आपको जरूर अटेंड किया जाएगा. सो द लेडीज यू हैव टू टेक केयर कि अगर आपको पेट में दर्द है, इफ देयर इज पानी गिरने लगा है, ऑल दीज आर इमरजेंसी साइंस, राइट? सो इफ देयर इज एनी ब्लीडिंग, लीकिंग या पेन, ऐसा कुछ भी है, अगर बच्चे की मूवमेंट कम है, सो दीज आर इमरजेंसीज. ये एक मैं चीज कहना चाहूंगी, डिफरेंशिएशन बिटवीन फॉल्स लेबर एंड ट्रू लेबर. कई बार इन द 9th month, यू नो, द पेशेंट्स आल्सो हैव फॉल्स लेबर पेन्स. सो फॉल्स लेबर पेन्स कैसे होते हैं कि वो इरेगुलर होते हैं, वो वीक कॉन्ट्रेक्शंस होते हैं, सिर्फ आगे की तरफ होते हैं और थोड़ी देर में अपने आप बंद हो जाते हैं. द ट्रू लेबर पेन्स आर बेसिकली रेगुलर, जो हर एक इंटरवल पे 5-5 मिनट में होते रहते हैं, धीरे धीरे उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, धीरे धीरे वो स्ट्रांग होते जाते हैं, आपको वजाइना में एक प्रेशर जैसा फील होगा और आगे भी पेन होगा और थोड़ा पीछे की तरफ भी शिफ्ट होगा, पीछे से शुरू होके आगे की तरफ आएगा. एंड प्लस इसके साथ आपको अगर पानी गिरने लगे, ब्लीडिंग होने लगे, ऐसा कुछ भी है, सो दीज आर साइंस ऑफ ट्रू लेबर पेन. एंड वेन एवर यू गोइंग टू द हॉस्पिटल, सो हम लोग नॉर्मली 9th month वाले पेशेंट्स को सबको वी गिव अ लिस्ट of the things which you have to prepare in the bag. So please keep your bag ready by the time the 9th month starts. Or relax, बिल्कुल tension में ना आए. जिस तरह से pregnancy कुदरत की देन है, उसी तरह से अब ये बच्चा, मतलब उसको इस वर्ल्ड में लाने का समय हो गया है. सो डिलीवरी इज ऑल्सो अ नेचुरल फिजियोलॉजी, मतलब कुदरत ने आपके शरीर को डिलीवरी के लिए प्रॉपर बनाया. सो घबराए मत, डरे मत, एंड डॉक्टर पे फेथ रखे एंड ट्राई टू कोऑपरेट. आप जितना रिलैक्स होंगे उतने अच्छे से आपकी डिलीवरी हो सकती है. रिमूव ऑल द ज्वेलरी एट होम, रिमूव नेल पॉलिश, कॉन्टेक्ट लेंस वगैरह, ये सब मतलब घर पे आप निकाल के आए, राइट?
So, and please remember to carry your file and reports. That's the most important thing. क्योंकि आपकी file में all the important things are being mentioned. Exercise during pregnancy is very important. It is to be done under doctor's guidance, and we have a very nice person today with us. Sonali is there. She is going to guide us about pregnancy during pregnancy care and exercise and what can be done during pregnancy and after delivery. Right. So now coming to the breastfeeding, what is very important is like this is how you should be feeding your baby. बच्चे के मुंह में आपकी सिर्फ निप्पल नहीं होनी चाहिए, नॉट द बेस ऑफ योर निप्पल, बच्चे के जो गम्स का एरिया है दैट शुड बी प्रेसिंग ऑन आवर एरियोला. एरियोला इज द पार्ट विच इज सराउंडिंग द निप्पल, द ब्लैक पार्ट विच इज सराउंडिंग द निप्पल. राइट, तो बच्चे के मुंह का जो प्रेशर है वो एरियोला पे आए, निप्पल के बेस पे नहीं आए. बिकॉज इफ द चाइल्ड विल च्यू ऑन द निप्पल्स तो निप्पल्स पे क्रैक पड़ सकती है. सो प्लीज बी वेरी केयरफुल. This is the proper technique of latching the baby, and Sonali will cover like how you should be your posture when feeding, right? So this is the posture of the baby, and the baby has to be properly cradled and supported in your arm. अब देखिए किस तरह से बच्चे को अच्छे से support करके breast पे लगाया गया है. You should clean the areola, but every time it is not necessary to clean it with water. You can just wipe it with a clean, soft cotton cloth and well-fitting brassier. पहने every 2 hours approximately feed करना होता है, but there's nothing like a clock. Like if the baby is hungry, you might feed him a little, him or her a little early or a little later, right? और crack nipples अगर develop हो रही हैं, तो आपका खुद का ही दूध, your own breast milk, the later part of the breast milk is called the hind milk. उसको आप निपल्स पे लगाएं. अगर ज्यादा क्रैक्स हैं तो वी कैन प्रिस्क्राइब यू ब्रेस्ट क्रीम, तो वो आप हमसे लिखवा लें. राइट, बट मेनली प्रॉपर टेक्निक इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. और दूसरी चीज कि आपने एक बच्चे को जन्म दिया है, उसको अच्छे से आपको यू हैव टू नर्स द बेबी नाइसली, अच्छे से उसका लालन पोषण करना है, तो डेफिनेटली आपको तुरंत अभी दूसरा बच्चा नहीं चाहिए. सो आफ्टर फर्स्ट मंथ ऑफ द पोस्टमार्टम विजिट, लाइक डिलीवरी को एक महीना हो जाए, एंड वेन यू कम टू विजिट मी, प्लीज डिस्कस अबाउट कॉन्ट्रासेप्शन एंड बर्थ स्पेसिंग एंड फैमिली प्लानिंग मेथड्स. बिकॉज ऐसा कंसेप्शन मत रखिए कि काफी लोगों को ऐसा होता है कि डिलीवरी के बाद ब्रेस्ट फीडिंग के समय देयर वोंट बी एनी प्रेगनेंसी, बट दैट इज अ मिथ. राइट, दिस कंसेप्ट इज रॉन्ग. मेनी लेडीज कंसीव ड्यूरिंग ब्रेस्ट फीडिंग, बच्चे को दूध पिला रहे होते हैं, पहला बच्चा मुश्किल से 6-8 महीने का है और दूसरी बार प्रेगनेंसी रह जाती है. सो दैट शुड बी अवॉइडेड. नाउ कमिंग टू द स्पेशल टॉपिक फॉर टुडे, दैट इज द कोरोना वायरस. ऑल ऑफ यू मस्ट बी नोइंग कि अप्रोक्सीमेटली 4.5 लाख डेथ हो चुकी है वर्ल्ड में इस वायरस के साथ. कोरोना वायरस इज द कल्प्रिट, और उसका नाम इसलिए है बिकॉज इट इज लाइक अ वायरस जिसके अराउंड क्राउन है, ताज जैसा पहना है उसने, और उसकी एक्टिव स्ट्रेन है COVID-19. बट उसमें म्यूटेशन होके, चेंजेस होके बहुत सारे अलग अलग स्ट्रेन हो गए हैं. ये चाइना से शुरू हुआ था और पूरे वर्ल्ड में फैल चुका है. राइट, एंड बेसिकली ये वायरस अपने नाक, मुंह और आंखों में से अपने बॉडी के अंदर पेनिट्रेट करता है, एंड देन इट स्टार्ट्स मल्टीप्लाइंग. मल्टीप्लाई होके वो सिस्टम को कैप्चर कर लेता है. अगर अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो हम इस वायरस को क्लियर कर सकते हैं, बट अगर वायरल इन्फेक्शन सीवियर है तो लंग्स वगैरह को ये ज्यादा ऑब्स्ट्रक्ट करता है, ब्लड के अंदर ब्लड के गट्ठे हो जाते हैं नलियों के अंदर, एंड देयर कैन बी लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स लाइक डेथ कैन ऑल्सो हैपन. और इसके कॉमन सिम्टम्स है बुखार, ब्रीदिंग डिफिकल्टी, कफिंग. सो इनकेस इफ यू हैव फीवर, ब्रीदिंग डिफिकल्टी, कफिंग, यू शुड इमीडिएटली रिपोर्ट टू द डॉक्टर. एंड बेसिकली ये स्प्रेड कैसे होता है, ये फैलता कैसे, इट इज बाय कफिंग एंड स्नीजिंग. अगर एक पेशेंट है जिसको वायरस है, कोरोना पॉजिटिव है, उसके कफ और छींक में से जो वायरस पार्टिकल्स निकलते हैं, द कफ ड्रॉपलेट्स विच आर कमिंग, दे कैन स्प्रेड टू द नेक्स्ट पर्सन. सो दिस वायरस कैन बी स्टे एक्टिव इन द एयर ऑल्सो. और अगर वो सरफेस पे गिरा है और उस सरफेस को हम टच करते हैं और फिर हमारा वही हाथ हम अपने नाक या मुंह के पास ले जाते हैं, सो वी कैन गेट द वायरल इन्फेक्शन. सोप इज द सेवियर, मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि आप हैंड सैनिटाइजर ही यूज करें. सोप इज अ वेरी बेसिक थिंग. आप अपने हाथ अच्छे से साबुन से धोए, वॉश देम विद अ गुड लैदर, बिकॉज सोप मॉलिक्यूल्स विल डिसॉल्व द वायरस आउटर कवर एंड इट विल डिसएक्टिवेट द वायरस. राइट, सो दैट इज वाई सोप इज द सेवियर. दिस इज द इफेक्टिव हैंड वॉशिंग, मतलब हाथ को किस तरह से धोएं कि सामने सामने रब करें, फिंगर्स के बीच में, हैंड के पीछे के पार्ट में. सो मिनिमम 20-30 सेकेंड्स तक हाथ को अच्छे से रब योर हैंड्स प्रॉपरली एंड वॉश देम.
right, with the soap and water. And specially the elderly people, young children, और जिसकी immunity कम है उन लोगों को ज्यादा ध्यान रखना है. Now the good news is that the pregnant ladies are not extra susceptible to corona. मतलब ऐसा नहीं है कि आप pregnant है तो आपको corona होने की ज्यादा संभावना है, right? So you have the same chances as the other person. But yes, हम definitely ज्यादा care इसलिए रखेंगे pregnant ladies की, because you are two lives in a tandem. राइट, एक जान के अंदर अब दूसरी जान है, और हम चाहते हैं कि जहां तक हो सके प्रेगनेंसी में हम आपको अननेसेसरी हॉस्पिटल में एडमिट करना, अननेसेसरी दवाइयां देना, वी वुड नॉट प्रेफर टू गिव यू अननेसेसरी मेडिसिंस एंड हॉस्पिटलाइजेशन. एंड दैट इज व्हाई प्लीज टेक एक्स्ट्रा केयर ऑफ योर सेल्फ एंड ट्राई टू अवॉइड कॉन्टेक्ट विद द वायरस. राइट, तो किस तरह से प्रिवेंट करेंगे? अगेन आई वुड लाइक टू रिपीट, फ्रीक्वेंट हैंड वॉश विद सोप एंड वॉटर, और यू कैन यूज अ अल्कोहल बेस्ड हैंड सैनिटाइजर. अवॉइड टचिंग द आईज, नोज एंड माउथ विद अनवॉश्ड हैंड्स. राइट, अवॉइड क्लोज कॉन्टैक्ट विद द पीपल, लोगों के बहुत नजदीक ना रहे, मेंटेन मिनिमम ऑफ 3 feet का डिस्टेंस. रेस्पिरेटरी हाइजीन, जब खांसी छींक आए तो हाथों से ना कवर करें, कफ इट इन योर एल्बो और अ टिश्यू एंड देन इमीडिएटली थ्रो द टिश्यू. राइट, मेडिकल केयर, मतलब अगर आपको बुखार, कफ एंड ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, इमीडिएटली कॉन्टेक्ट द डॉक्टर. अवॉइड गोइंग टू द क्राउडेड प्लेसेस. ऑलवेज रिमेंबर टू वेयर अ मास्क. लाइक मास्क आपका एक सुरक्षा कवच है, यू नो इट्स लाइक अ प्रोटेक्टिव बैरियर फॉर यू, बिकॉज मास्क से बाहर के वायरस एंड ड्रॉपलेट्स आपको पास नहीं आ सकते हैं. एंड अनप्रोटेक्टेड कॉन्टेक्ट विथ लाइव एनिमल्स, वो सब आप अवॉइड करें. अवॉइड कंजम्पशन ऑफ रॉ और अंडर कुक्ड एनिमल प्रोडक्ट्स लाइक रॉ मीट एंड ऑल. राइट, बी कॉशियस बट एट द सेम टाइम साइकोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग रहें, डोंट पैनिक. राइट, हैव फेथ. इनकेस इफ यू फील दैट यू हैव फीवर, चेक योर टेम्परेचर विथ थर्मोमीटर. कई बार प्रेग्नेंट लेडीज का शरीर का टेम्परेचर नॉर्मल व्यक्ति से ज्यादा होता है, बट डज नॉट मीन शी हैज फीवर. चेक इट ऑन द थर्मोमीटर. और मैं आपको जनरल टिप्स दूंगी, जैसे वार्म वाटर गार्गल्स हैं, विटामिन सी रिच डाइट लाइक आंवला है, ये सब चीजें आप, नींबू है, ये सब चीजें आप जरूर ले सकते हैं, बिकॉज विटामिन सी इंप्रूव योर रेस्पिरेटरी इम्यूनिटी. सो आंवला, च्यवनप्राश, नींबू, ये सब चीजें आप जरूर लें, और वार्म वाटर गार्गल्स करें. सो विश यू अ वेरी हैप्पी एंड हेल्दी प्रेगनेंसी. एंड ओवर टू सोनाली. या आशुतोष, हाउ डू आई क्लोज माय प्रेजेंटेशन? लेट्स सी, हैंड ओवर द प्रेजेंटेशन टू सोनाली मैम. या सोनाली मैम, प्रोसीड. Yeah. So how I have to? Yeah. Sonali ma'am. Yeah. So yeah, can I introduce Sonali? Yes. Please. Yeah. Yeah. So Sonali, welcome here, and on behalf of Dwarkesh Hospital and all my patients, I would like to welcome Sonali Shivlani from Mumbai. She is a leading pregnancy and postnatal expert. She is internationally certified into lactation, nutrition and fitness. So we are looking forward to a very enlightening talk from Sonali. Please guide us, what care my mothers need to take during pregnancy for a healthy mom and a healthy baby. So over to you, Sonali. Thank you so much, Dr. Binal. That was a wonderful talk. I'm sure ke mothers ko bahut fayda hua itne sare tips sunke. And really, I'm very happy itne short duration mein aapne itna cover kar diya. So thank you very much. That was a very, very enlightening presentation. Thank you. So as Dr. Binal has introduced me, mera naam Sonali hai and I'm from Mumbai. I have been practicing as a pregnancy and post-delivery consultant for 16 years now. But usse zyada apna ek aur introduction main hamesha dena pasand karti hu, ke besides everything else, I am also a mother. So mere bhi do bachche. तो कहीं ना कहीं ये जर्नी पर मैं भी होके आई हूँ. ऑल्सो एक और बात यहाँ पे ये है कि मेरे बच्चे अब बड़े हो गए हैं. तो माई सन इज 20 इयर्स ओल्ड एंड माई डॉटर इज 18. तो फिर भी मुझे बहुत सारी कहानियां भी सुनाने का बहुत शौक रहता है. तो कई बार अपनी एक्सपीरियंसेस वगैरह भी आपके साथ में जरूर शेयर करूंगी. ठीक है, तो we'll talk about pregnancy के दौरान खाना पीना, एक्सरसाइज, postures, all of these things for the next maybe 30 minutes or so. All right?
पहली बात तो ये है कि हेल्दी ईटिंग हैबिट्स जो हम बोलते हैं ना कि खाना जो अगर हम अच्छा खाते हैं तो उससे जस्ट बेबी को नहीं बट मदर और पूरे फैमिली को बेनिफिट्स होते हैं। जनरली क्या होता है कि हम मदर्स को पूछते हैं कि आपको प्रेगनेंसी में क्यों अच्छे से खाना चाहिए और उनका आंसर रहता है मेरे बेबी के लिए, बट ये काफी नहीं रहता। और अगर कभी आपके सामने पानी पूरी आ गई या चॉकलेट केक आ गया या कोई बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज आ गई तो आपका मन करता है कि मैं उसको खा लूं, विच इज ओके। कभी कभार तो अपना मन को भी लुभा लेना चाहिए, बट हर बार, एंड दिस इज माय स्पेशल अंडरस्टैंडिंग टू मदर्स, कि जब आप कोई भी चीज खाओ, व्हेन यू पिक अप समथिंग टू ईट, जस्ट लुक एट द फूड एंड से इज दिस गुड फॉर माय बेबी, इफ इट इज गुड फॉर माय बेबी देन ईट इट। एंड मोस्ट मदर्स नो व्हाट इज गुड एंड व्हाट इज नॉट गुड। सो ये आई मीन इफ आई आस्क यू सैलेड हेल्दी है या चॉकलेट केक हेल्दी है या वेजिटेबल कड़ी हेल्दी है या पानी पूरी हेल्दी है, तो आप मुझे ये जवाब जरूर दे सकते हैं, पर लेकिन कभी कभी हम सही चीज नहीं खाते हैं। अभी ऑब्वियसली सही चीज खाने के लिए हम क्यों खा रहे हैं, अपने आप को कन्विंस करना, अपने आप को समझाना बहुत जरूरी है। सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट लेट्स स्टार्ट विद द बेबी, वी आर ऑल मदर इंडिया, हम पहले तो बेबी के बारे में ही सोचेंगे, राइट? तो बेबी की जो फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट है, चाहे बच्चे का जो शरीर है, अभी आप खुद ही सोचिए, जब आप कंसीव करते हैं, जब आपका बेबी बिल्कुल जब आपको पता भी नहीं होता, आपने अभी अभी अपना मेंस्ट्रुअल पीरियड मिस किया है, आप सोच रहे हैं कि शायद मैं प्रेग्नेंट हूं, उस टाइम से बेबी की डिवेलपमेंट शुरू हो जाती है। उस टाइम पे आपका बेबी छोटा सा कर्ण होता है, मतलब जो जिसको आप शायद देख भी ना पाओ, इतना छोटा। और जब बेबी बॉर्न होता है तो वो फुल 20 इंचेस, मतलब इतना बड़ा हो जाता है। तो इतनी जो ग्रोथ है, फिजिकल ग्रोथ, वो आपके पेट के अंदर हो रही है। इसके अलावा ये भी सोचना है कि वो एक पहले तो छोटा सा सेल है जो आपको दिखाई नहीं दे रहा, और उसके बाद उसमें सारे ऑर्गन्स हैं, चाहे दो आंख, नाक, कान, हार्ट, लंग्स, किडनी, सारा कुछ। तो ये सारी जो डेवलपमेंट है वो आपके बच्चे की आपके पेट के अंदर हो रही है। अगर हम ये सारी चीजों पे, जैसे फाउंडेशन बोलते हैं, अगर मुझे बिल्डिंग बनानी है, जैसे बुर्ज खलीफा, राइट, वर्ल्ड की सबसे बड़ी बिल्डिंग, सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग जो दुबई में है, अगर उसकी फाउंडेशन स्ट्रांग ना हुई तो जो अर्थक्वेक आएगा या कोई सुनामी आ गई या कहीं कोई प्रॉब्लम आ गई तो पहले पहले बिल्डिंग गिर जाएगी। तो उसी तरह से ह्यूमन लाइफ में अगर हार्ट अटैक्स है या किडनी फेलियर्स है या ब्लड प्रेशर है लेटर इन लाइफ, ये हमारी सुनामीज, अर्थक्वेक्स और यू नो ये सारी प्रॉब्लम्स है। तो कोशिश करके अगर हमारे ऑर्गन्स, हमारी बॉडी अच्छे से बनी हुई है तो हमको ये प्रॉब्लम आगे चल के कम होगी। हर माँ चाहती है, मैं भी मदर हूं और मैं भी हमेशा यही चाहती हूँ कि मेरे बच्चे हेल्दी तो रहे ही बट उसके साथ में उनका दिमाग भी अच्छे से बना हुआ रहे। तो जब बच्चे का कंसेप्शन होता है और वो एक सेल होता है, वो एक सेल डिवाइड होकर के फिर एक पार्ट बन जाता है बच्चा, दूसरा पार्ट हो जाता है उसका ब्रेन। तो ब्रेन सेल्स भी वूम के अंदर ही बनते हैं, पेट के अंदर ही बनते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि मैं आपके बच्चे को आइंस्टाइन बनाने जा रही हूँ या यू नो एब्सोल्युटली स्मार्ट मैथमेटिशियन या ग्रामर एक्सपर्ट, ऐसा कुछ नहीं है। बट मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि ब्रेन की जो ग्रोथ है वो सही मात्रा में सही तरीके से होगी तो आगे चल के उस बच्चे को सीखने में, काम करने में वगैरह वगैरह चीजों में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट बच्चे की सही हो रही है। दूसरी बात होती है बच्चे का वजन। सीधी सी बात है, जब हम किसी से भी हॉस्पिटल में मिलने जाते हैं, अब तो बहुत कम जा रहे हैं लेकिन जब जाते हैं तो हम तीन चीजें पूछते हैं। पहली चीज, क्या आपका नॉर्मल डिलीवरी हुई, लड़का है या लड़की, हमको ये भी पता करना है। और तीसरी चीज जो जनरली हम पूछते हैं कि बच्चे का वजन क्या है। एंड ये सवाल इसीलिए हम पूछते हैं क्योंकि बच्चे का जो वजन है उससे हमको पता लगता है कि ये बच्चा हेल्दी है कि नहीं। इंडियन कल्चर में या इंडियन सिनेरियो में 2.5 से 3.5 2.5 to 3.5 के बीच में बच्चे का वजन सही माना जाता है। अगर कम होगा तो बच्चा वीक है, ज्यादा होगा तो डिलीवरी में डिफिकल्टी हो सकती है क्योंकि बच्चा बहुत बड़ा है। तो उस हिसाब से अगर माँ सही मात्रा में खाना खाती है तो बच्चे का वजन भी सही बनता है।
अभी सिर्फ बच्चे के लिए नहीं, आई एम वेरी वेरी पर्टिक्युलर दैट आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट माई सेल्फ ऑल्सो. मदर का भी कुछ तो फायदा होना चाहिए, सिर्फ बच्चे के लिए तो सब कुछ नहीं करना. तो कीपिंग दैट इन माइंड, पहली बात तो हेल्दी और सेफ प्रेगनेंसी. प्रेगनेंसी के दौरान हार्मोनल चेंजेस होते हैं, काफी सारे डिस्कम्फर्ट्स होते हैं, पीठ में दर्द हो रहा है, स्टमक में एसिडिटी हो रही है, लेग में क्रैम्प्स हो रहे हैं, हेडेक हो रहा है, नौशिया हो रही है, ये सारी सारी चीजें होती हैं. उसके अलावा हमको आम सुनाई देता है कि किसी को ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम हो गया, किसी को डायबिटीज हो गया. तो ये सारी जो चीजें हैं वो हम अवॉइड करते हैं अगर हमारी डाइट हेल्दी होती है, हम इनको अपने से थोड़ा दूर रख सकते हैं. दूसरी चीज होती है डिलीवरी का समय. आइडियली आपकी डिलीवरी 37 वीक्स के बाद हो तो ये बिल्कुल नॉर्मल कहलाती है. तो 37 वीक्स के बाद की डिलीवरी को हम टाइम पे फुल टर्म बोलते हैं. तो अगर डिलीवरी जल्दी हो जाती है तो NICU वगैरह की जरूरत पड़ती है, तो इसमें बिल्कुल कंफर्ट नहीं है. लेकिन अगर बच्चा अंदर सही मात्रा से नरिश हो रहा है, उसको फुल न्यूट्रिशन मिल रहा है, तो बच्चे को जल्दी बाहर आने की कोई जल्दी नहीं होगी और वो अपना पूरा टर्म जैसे फुल टर्म खत्म करके ही बाहर आएगा. डिलीवरी भी आसान होती है, सीधी बात है. अगर मुझे मैराथन रन करना है, मुंबई में तो हर साल मैराथन हुआ करता है, तो अगर मुझे मैराथन रन करना है, मैं सुबह उठ के नहीं बोल सकती हूँ कि आज मैं मैराथन रन के लिए जा रही हूँ. नहीं, उसके लिए मुझे 6 से 8 महीने तैयारी करनी पड़ती है. सही खाना खाना है, सही एक्सरसाइज करनी है, अपना साइकोलॉजिकल माइंड फ्रेम बना के रखना है कि मुझे वो अचीव करना है. उसी तरह से लेबर एंड डिलीवरी नॉर्मल है, नॉर्मल सिचुएशन है, सब लोग करते हैं. मैं तो सिंपल लॉजिक ये बोलती हूँ, मैम ने भी हमको यही बोला, बट सिंपल लॉजिक आपको ये बोलती हूँ कि दुनिया में जितने लोग हैं आधे औरतें हैं और ये सारे बेबीज बॉर्न करा रही हैं, तो इतना तो डिफिकल्ट हो नहीं सकता जब आधी दुनिया बच्चे पैदा कर रही है, राइट. इंडिया का स्टेटिस्टिक्स मैं आपको बता देती हूँ, 1 मिनट में 12 बच्चे पैदा होते हैं. तो आप खुद ही सोचिए, जब तक आप और हम आज बातें कर रहे हैं, कितने बच्चे पैदा हो गए, कितनी लेडीज का लेबर डिलीवरी हो गया. तो पॉजिटिव जो बर्थ एक्सपीरियंस होता है, जिसको हम बोलते हैं कि लेबर पेन्स हम मैनेज कर सकते हैं, मैं ये नहीं बोलती हूँ लेबर पेन्स नहीं, मैं ये बोल रही हूँ कि लेबर पेन्स हम मैनेज कर सकते हैं, हम उनके साथ कोप कर सकते हैं. दूसरी बात होती है हार्मोन. अब जब हार्मोन्स होते हैं वो फ्लक्चुएट होते हैं, लेकिन अगर हमारी डाइट मेंटेन रहती है तो हमारे हार्मोन्स को भी कोई दिक्कत नहीं होती, कोई प्रॉब्लम नहीं होती. और लास्ट बट नॉट द लीस्ट होता है वेट गेन. आई थिंक आजकल सब मदर्स को इस बात की बहुत चिंता रहती है कि मेरा फिगर कैसा रहेगा, डिलीवरी के बाद मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, वेट गेन ज्यादा नहीं हो जानी चाहिए और कम भी नहीं होनी चाहिए, एकदम परफेक्ट होनी चाहिए. तो जो सही डाइट है उससे आपकी वेट गेन भी सही मात्रा में ही होगी. हम यही जनरली बोलते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको अप्रोक्सीमेटली 300 एक्स्ट्रा कैलोरीज की जरूरत है, और अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो 300 टू 500 एक्स्ट्रा कैलोरीज पर डे ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान आपको जरूरत पड़ेगी. इसका मतलब ये नहीं है कि आपको डबल खाना है, बिकॉज ये काफी आम समझा जाता है, राइट, कि अब तो तुम प्रेग्नेंट हो, यू आर प्रेग्नेंट, यू शुड ईट फॉर टू. मतलब 2 रोटी खाते हैं तो आप 4 खा लो, 1 कटोरी सब्जी खाते हैं तो 2 कटोरी सब्जी खा लो, अगर मिठाई खिला दी तो आपको एक्स्ट्रा मिठाई देते हैं, बट अब तो तुमको 2 के लिए खाना है, ऐसा नहीं होना चाहिए. अगर मैं आपको सिंपल लॉजिक से समझाऊं, 300 एक्स्ट्रा कैलोरीज का मतलब होता है 2 रोटी 1 कटोरी सब्जी और 1 कटोरी दही या 1 ग्लास दूध अगर आपने एक्स्ट्रा पूरे 24 घंटे में पिया तो ये आपके 300 कैलोरीज होंगे. तो आप खुद ही सोचिए कि अगर आप एक ही मील में ये सब डबल कर देंगे तो उस हिसाब से तो 1000 एक्स्ट्रा कैलोरीज आपके दिन में हो जाएंगे. जब भी आप खाने के बारे में सोचते हैं तो अपनी मील्स को बैलेंस करिए, बहुत जरूरी है. हम सब हेल्दी खाते हैं, रोटी सब्जी खाते हैं, बिल्कुल हेल्दी है, वी ऑलवेज से दैट, राइट, आई टू ईट हेल्दी, बट इट इज नॉट लाइक दैट. आज के बाद ये मेरा खुद का पर्सनल ट्रिक है जो मैं अपने घर में भी यूज करती हूँ और मैं आपको भी सजेस्ट करूंगी कि आपको ये यूज करना चाहिए. आपके 3 मेन मील्स हैं, करेक्ट, एक होता है ब्रेकफास्ट, दूसरा होता है लंच और तीसरा होता है डिनर, करेक्ट. ये तीनों मील्स में आपको
पांच कंपोनेंट्स होने चाहिए, मतलब पांच चीजें होने चाहिए। इसका मतलब ये है कि जब भी आप अपना खाना प्लान करो, आप अपनी पांच उंगलियों को देखो, क्या मेरे खाने में ये सारी पांच उंगलियां हैं, राइट? अब ये पांच उंगलियां आप कैसे देखोगे, इसको मैं आपको समझाती हूँ। सो फर्स्ट जो आपकी उंगली है, इसको हम बोलेंगे आपके कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स जैसे मैम ने भी मेंशन किया, ग्रेन्स, जैसे आपके सीरियल्स हैं, आप रोटी समझ लीजिए, राइस, आप कोई भी मल्टी ग्रेन डाल दीजिए यहाँ पे, ये आपके लिए सब आपके कार्बोहाइड्रेट्स हो जाएंगे। कार्बोहाइड्रेट्स दूसरी जगह में भी होते हैं, बट ईज ऑफ अंडरस्टैंडिंग के लिए वी विल जस्ट कॉल इट ग्रेन्स। सो वेदर इट इज व्हीट, राइस, नाचनी, ज्वार, बाजरा, ओट्स, ये सारे आपके कार्बोहाइड्रेट्स हैं। इसमें बहुत सारी वैरायटी आपको करनी है, कोशिश करके जो भी अनरिफाइंड है, जैसे अनपॉलिश्ड ग्रेन है, वो आपको कंज्यूम करना है, क्योंकि उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू ज्यादा रहेगा, राइट? तो न्यूट्रिशन वैल्यू उसमें ज्यादा बढ़ जाएगा अगर आप ये वाले ग्रेन यूज करेंगे। कभी आपने गेहूं की रोटी बना ली, तो कभी आप ज्वार की रोटी बना दीजिए, कभी आप ब्रेकफास्ट में पोहे खा रहे हैं तो दूसरे दिन आप उपमा खा लीजिए, कभी इडली बना लीजिए, कभी आप पराठा बना लीजिए। तो वैरायटी करना इज वेरी इंपॉर्टेंट। सेम चीज पे डोंट गेट स्टक। अभी दिन में टोटल आपको कम से कम छह, अब आप इसको कैसे समझेंगे, एक रोटी जो आपके ऐसे हाथ, अपने हाथ को ही पकड़ के चलिए, इतनी रोटी आपके लिए एक सर्विंग है, कम से कम छह, ज्यादा से ज्यादा 11, बट ये हम पूरे दिन की बात कर रहे हैं। तो ब्रेकफास्ट में दो, लंच में दो, डिनर में दो हो गई, और अगर शाम का नाश्ता वगैरह ले रहे हैं तो एक दो कुछ जो भी आप लेते हो वहां पे हेल्दी आइटम, बिस्किट्स वगैरह आप अवॉइड करें, क्योंकि ये पैकेज्ड फूड्स हैं, इसमें जस्ट प्रिजर्वेटिव्स बहुत ज्यादा होते हैं, शुगर बहुत ज्यादा होता है, गलत तरह के फैट्स होते हैं, तो ये सारी चीजें जो पैकेज्ड है वी शुड कंप्लीटली अवॉइड। इसका कोई स्पेसिफिक एडवांटेज नहीं है कार्बोहाइड्रेट्स का, ये आपके पूरे बेबी को बनाता है। इसके लिए कार्बोहाइड्रेट्स अगर आप में से कोई कभी भी एनी टाइम इफ यू वांट टू अ डाइटिशियन फॉर वेट लॉस, यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड दैट दे मस्ट हैव टोल्ड यू ईट लेस कार्ब्स, कार्ब से वेट कम हो जाएगा, मतलब ज्यादा कार्ब्स नहीं खाने चाहिए, ये जनरली हमको एडवाइस मिलती है। तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इज नॉट अ टाइम फॉर डाइटिंग, वेट गेन इज नॉर्मल एज लॉन्ग एज इट इज इन द नॉर्मल रेंज। ये आपकी हो गई दूसरी उंगली, द सेकेंड फिंगर, जिसको हम बोलते हैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। तो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को आप अगर बोलेंगे, मेरा स्क्रीन एंटरिंग, सॉरी, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को अगर आप बोलेंगे तो इसमें बेसिकली बहुत आसान है, आपको वाइड वैरायटी चाहिए, यू नीड अ वाइड वैरायटी ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। एंड वाइड वैरायटी में फर्स्ट थिंग, मेक श्योर कि आप सीजनल चीजें यूज करते हो। अभी करेंटली मैंगो का सीजन है तो थोड़ा बहुत मैंगो खा सकते हैं, बट अगर नवंबर दिसंबर में आप मैंगोज खाएंगे तो दैट इज नॉट अ गुड आइडिया। सो व्हाटएवर इज इन सीजन नाउ, यू आर गेटिंग चेरीज, यू आर गेटिंग लीचीज नाउ, प्लीज ईट चेरीज एंड लीचीज, प्लीज डोंट लुक फॉर स्ट्रॉबेरीज इन दिस सीजन। सो लुक फॉर फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स विच आर सीजनल। जब भी आप मार्केट जाते हो, जब भी आप वेजिटेबल्स और फ्रूट्स ऑर्डर करते हो, जितने सीजनल वेजिटेबल्स फ्रूट्स में जितने कलर्स हैं, ये आपको अपने घर ले आने हैं, राइट? जैसे हम सर्विंग्स बोलते हैं यहाँ पे ईच सर्विंग इज 100 grams, तो छोटी सी कटोरी नहीं खानी है, राइट? चार अंगूर खा लिए हो गया फ्रूट्स का सर्विंग, नहीं, एक सर्विंग माने के 100 grams, तो कम से कम 100 ग्राम ऐसी कटोरी भर के आपको दिन में कम से कम दो, और वेजिटेबल्स के कम से कम तीन कंप्लीट करने हैं। जो विटामिन और मिनरल्स आपको फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में मिलते हैं, इससे आपको मतलब एंटीऑक्सीडेंट्स तो मिलते ही हैं, प्रेगनेंसी सपोर्ट हो जाती है, इम्यूनिटी भी बढ़ जाती है। आज के दिन पे जैसे मैम ने हमको कोरोना वायरस के बारे में भी बताया, तो कोरोना वायरस से बचने के लिए इम्यूनिटी बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आर एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इम्यूनिटी डिवेलपमेंट। ये आ गई आपकी तीसरी उंगली, दैट इज योर प्रोटीन्स, एंड इसको हम बोलते हैं बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ सेल्स, एंड दैट इज एग्जैक्टली व्हाट मैम ऑल्सो टोल्ड अस। इससे बेबी का जो ग्रोथ है, फिजिकल एंड मेंटल ग्रोथ, ये ऑप्टिमल हो जाता है। अभी ये नंबर से आपको शायद कंफ्यूजन हो जाएगा कि मुझे 75 ग्राम्स हर रोज खाने हैं तो मैं वेइंग स्केल पे रख दूं, ऐसा नहीं होता। सिंपल सी बात है, अगर आप वेजिटेरियन हो
तो वेजिटेरियंस के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है क्योंकि जो वेजिटेरियन फूड्स है उसमें प्रोटीन की मात्रा कम होती है. अगर जो नॉन वेजिटेरियंस है उनके लिए लाइफ थोड़ी सी ज्यादा इजी है. बट जो वेजिटेरियंस है उनके लिए प्रॉब्लम नहीं है. मैं खुद वेजिटेरियन हूँ बट लेकिन मैं इंश्योर करती हूँ कि मेरा डे का प्रोटीन इनटेक बराबर से कवर हो जाता है. वेरी इंपॉर्टेंट सिचुएशन ये है कि जब मैं अपना मुंह खोलूं कुछ भी खाने के लिए मैं पहले प्रोटीन फूड्स के ऊपर अपनी नजर रखूंगी. जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सुबह उठी हूँ तो पहले मैंने थोड़े से नट्स खा लिए जैसे बादाम अखरोट ये पहले खा लिया. फिर ब्रेकफास्ट के टाइम पे मे बी पोहा है तो पोहे के साथ एक कटोरी दही ले ली. फिर मिड मॉर्निंग में अगर मैंने नारियल पानी पीना है तो उसके साथ में मैंने फ्लैक्स सीड्स खा लिए. फिर लंच के टाइम पे मैंने कटोरी दाल खा ली. तो ऐसे जब भी मैं कुछ खाऊं तभी मैं अपने अंदर कुछ ना कुछ प्रोटीन डालते जाऊं तो मुझे एंड में प्रॉब्लम नहीं होगी. यू नो एट मंथ में जाके अगर मुझे बोला जाएगा कि आपके बेबी का वजन सही नहीं है तो फिर उस टाइम पे भागम दौड़ी हो जाए. तो बेटर है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी स्टार्ट से लेके आप अपना प्रोटीन इनटेक का ध्यान जरूर रखें. ये हो गई आपकी चौथी उंगली जिसको हम बोलते हैं कैल्शियम. अभी ये बोन और टीथ ये तो सबको पता है बच्चे की हड्डियां बनती है बच्चे के दांत बनते हैं वेरी नॉर्मल. बट इसके अलावा बच्चे का मसल और नर्वस सिस्टम भी बनता है. हार्ट टिश्यूज कैल्शियम की वजह से अच्छे से स्ट्रांग हो जाते हैं. तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैल्शियम के से दूर ना भागें प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम भी. बिकॉज जनरली डिलीवरी के बाद ही हो जाता है ना कि ये नहीं खाना वो नहीं खाना और बहुत सारा दूध पीना. मतलब ब्रेस्ट फीड करना है दूध बनाने के लिए 6 ग्लास दूध पिला रहे हैं मदर को. दैट इज ऑल्सो नॉट अ गुड आइडिया. आपकी जो रिक्वायरमेंट है अराउंड 600 ml दूध या दूध की कोई अन्य चीज जैसे कर्ड हो गया लस्सी हो गया पनीर हो गया. मैम ने रसगुल्ले का भी फोटो दिखाया था मुझे बड़ा टेम्पटेशन हो गया रसगुल्ला खाने का. एक सजेशन है खा लीजिए हेल्दी सी मिठाई है लेकिन पूरा निचोड़ के उसका पूरा शक्कर का पानी निकाल के फिर आप थोड़ा बहुत रसगुल्ला भी खा सकते हैं राइट. प्लांट सोर्सेस भी है जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स नाचनी. महाराष्ट्र में आम मिलता है नाचनी मेरे ख्याल से अभी हर स्टेट में मिल रहा है. ऐसा नहीं है कि सिर्फ महाराष्ट्र डिश बची. तो इसका दूसरा नाम रागी है. तो आप रागी या नाचनी की रोटी भी बना सकते हैं. सेसमे सीड जैसे तिल संक्रांति में आम खाते हैं हम तिल के लड्डू वगैरह. तो तिल और जैगरी इन सब चीजों में भी से भी हमको कैल्शियम मिलता है लेकिन उस मात्रा में नहीं जितना दूध या दूध की कोई भी चीज से मिलेगा. और ये हो गई आपकी पांचवी उंगली राइट. ये हमको कम खाना है लेकिन फिर भी एसेंशियल है. इट इज नेसेसरी. ऐसा नहीं है कि वी डू नॉट हैव फैट्स ऑयल्स एंड स्वीट्स. वी नीड दैट बिकॉज हमारे बॉडी को एक बैलेंस डाइट चाहिए. और जो स्पेशली फैट सॉल्युबल विटामिंस हैं जैसे ए डी ई और के इनको अब्सॉर्ब करने के लिए सही फैट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. सो थोड़ा बहुत अगर आप प्रेफर्ड अगर वेजिटेबल ऑयल अवॉइड करें रिफाइंड ऑयल्स अवॉइड करें उसके बदले में थोड़ा घी या कोई भी अनसैचुरेटेड फैट्स जैसे ऑलिव ऑयल फ्लैक्सीड ऑयल ये सारी चीजें आप ज्यादा यूज करें. कोई भी चीज ऑफकोर्स अगर हम बोलते हैं कि मॉडरेशन तो इसका टोटल वैल्यू है 60 spoons. अभी मैम ने भी आपको बोला फ्राई नहीं करना है तो 6 चम्मच में तो आपका कुछ फ्राई नहीं होगा. तो ये आपको आपका बटर हो गया जैसे आपने अगर ब्रेड पे थोड़ा बटर लगा दिया ये भी काउंट होगा. अगर आपने बादाम खाया है तो वो भी काउंट होगा क्योंकि बादाम में भी फैट्स होते हैं. तो इसीलिए तलना या कोई भी फ्राइड चीज तो कम से कम प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान बिल्कुल आपको अवॉइड कर लेनी चाहिए. इसके अलावा भी देयर आर सम न्यूट्रिएंट्स. पहला होता है पानी. बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आप को बिल्कुल वेल हाइड्रेटेड रखें. बहुत सारा पानी आपको पीना है दिन में 8 से 10 glasses. इससे फूड की डाइजेशन भी सही रहती है एंड इसके अलावा जो आपका एमनियोटिक फ्लूइड लेवल्स है जो आपके बेबी को प्रोटेक्ट करता है ये भी मेंटेन रहता है. तो आई नो आई अंडरस्टैंड कि आपको यूरिनेशन की बहुत फीलिंग होती है लेकिन प्लीज मेक श्योर दैट यू हैव वॉटर. मे बी रात के टाइम पे आप थोड़ा कम कर सकते हो बट ड्यूरिंग द डे आपको कम से कम 8 से 10 glass पानी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सॉल्ट ज्यादा में नहीं खाना है कम ही खाना है लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जरूरी है. तो अगर सारी प्रेगनेंसी नॉर्मल है तो जो नॉर्मल आप सॉल्ट इनटेक करते हो आपके घर के खाने में दैट इज अलाउड. बट लेकिन जो एक्स्ट्रा चीजें होती है जैसे आपको कभी चिप्स वगैरह खाने का मन होता है उसमें बहुत ज्यादा सॉल्ट होता है. एक पैकेट चिप्स में आपका 4 दिन का सॉल्ट वैल्यू है.
तो अगर आप 4 दिन बिना नमक का खाना खा सकते हैं तो शायद एक पैकेट चिप्स अलाउड होगा, बट लेकिन 4 दिन बिना नमक के खाना खाना इज इम्पॉसिबल. मैंने एक बार ट्राई किया था, एक मील भी नहीं खा पाई. राइट, सप्लीमेंट्स जो आपको डॉक्टर्स देते हैं प्लीज टेक देम, उनको अवॉइड नहीं करना है. सीधी सी बात है, मेरे पास सिर्फ 9 महीने हैं और मुझे परफेक्ट बेबी बनाना है. अगर मेरी बॉडी में कोई डाइजेशन, कोई अब्सॉर्प्शन सही नहीं हो रहा है तो ये सप्लीमेंट्स उसको हेल्प करेंगे. अगर कोई आपको सूट नहीं कर रहा, मैं इफ आई टेक आयरन पिल मुझे नौशिया हो जाता है, कैल्शियम लेती हूँ तो खाना ऊपर आता है, ऐसा नहीं है. मे बी वो पर्टिकुलर ब्रांड आपको नहीं सूट कर रहा, तो बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं, आप अलग ब्रांड अपने लिए लिखवा सकते हैं. और वेरी इंपॉर्टेंट ये भी है कि जैसे डॉक्टर ने लिख के दिया है, क्योंकि जनरली डॉक्टर्स आपको एक्सप्लेन कर देते हैं कि आयरन और कैल्शियम साथ में नहीं लेना है, प्लीज भूलिएगा नहीं है. आयरन और कैल्शियम काम नहीं खत्म करना है कि सुबह सुबह उठ के गोलियां खा ली, दोनों साथ में लेने से अब्सॉर्प्शन सही नहीं होता, तो इसके लिए इनको आपको अलग अलग लेना है. ये कुछ चीजें हैं जो आपको प्रेगनेंसी के टाइम पे अवॉइड करनी है. कोई भी कच्ची मीट, सॉफ्ट चीजेस, मतलब जैसे जो नॉर्मल अमूल, ब्रिटानिया, गो, ये वगैरह जो मार्केट में मिलती है, वी डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद दैट. बट जो फैंसी चीज होती है जैसे ब्री, ब्लू, ये जो फॉरेन का माल आता है, दीज आर थिंग्स वी हैव टू अवॉइड. कोई भी चीज जिसमें कच्चे अंडे हो, आई नो चॉकलेट मूस भी नहीं खा सकते, उसमें कच्चे अंडे होते हैं. फिश वगैरह हम ले सकते हैं, उसमें काफी हेल्दी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बट इट इज नॉट एडवाइजेबल टू टेक लॉट ऑफ फिश. मतलब हफ्ते में 6-7 दफा नहीं, हफ्ते में 2-3 दफा आप फिश कंज्यूम कर सकते हैं. कैफीन जैसे चाय, कॉफी या एरिएटेड ड्रिंक्स बिल्कुल अवॉइड करें. अल्कोहल और दूसरे जो ड्रग्स हैं, ये भी आपको बिल्कुल अवॉइड करने हैं. ये सारे फूड्स हम बोलते हैं कॉन्ट्रोवर्शियल फूड्स, राइट. जैसे पपाया, पाइनएप्पल, ये हम बोलते हैं मत खाइए, बट लेकिन आपको बहुत सारे लोग भी ऐसा बोल रहे हैं कि पपाया और पाइनएप्पल खाने से प्रॉब्लम हो जाती है. ये आप अपने डॉक्टर से क्लैरिफाई कर दीजिए. जनरली होता ये है कि अगर हम बहुत सारा पपाया, कच्चा पपाया खा लेते हैं तो हमारे पेट में करवटें पड़ती हैं और इससे कॉन्ट्रैक्शंस हो सकती हैं. इसीलिए हम अभी आपको कितना समझाएं, आपने गलती से खा लिया, ज्यादा खा लिया तो प्रॉब्लम हो जाती है. तो इसीलिए आप उसको थोड़ा कम मात्रा में या पूछ के या संभाल के खाएं. डेट्स क्योंकि काले होते हैं तो लोग जनरली बोलते हैं डेट्स मत खाओ, बच्चा काला हो जाएगा. गर्मी होती है डेट्स से, 1-2 डेट्स खाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है. नारियल पानी पीने से बच्चे का सर नारियल के जैसे हो जाएगा, ये भी सुना है मैंने. या दूसरे लोग ये भी बोलते हैं कि नारियल खाओ तो बेबी फेयर हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों ही गलत है. आप अगर आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, नॉर्मल है, तो आप ये डेफिनेटली कंज्यूम कर सकते हैं. 9th मंथ में ढेर सारा घी खा लो, गरम दूध में घी मिला के पी जाओ, इससे आपकी डिलीवरी यूं हो जाएगी, ये भी गलत है. क्योंकि अगर आप ज्यादा घी खाओगे तो होगा ये कि आपका वजन बढ़ जाएगा और डिलीवरी उल्टा डिफिकल्ट हो जाएगी. तो घी थोड़ा बहुत टेस्ट के लिए, बिरयानी पे, पराठे पे बिल्कुल खा सकते हैं, लेकिन ढेर सारा घी दूध में मिक्स करके खाना जरूरी बिल्कुल नहीं है. अभी मैं आपको थोड़ा बहुत एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगी, टाइम थोड़ा सा कम है तो बेयर विथ मी, मे बी थोड़ा सा ओवरशूट होगा. वी विल टॉक अबाउट एक्सरसाइज एंड देन वी टेक योर क्वेश्चंस, ओके. अगर इस दौरान आपको कोई क्वेश्चंस हैं तो आप प्लीज चैट या क्वेश्चन विंडो में डाल दीजिए. एक्सरसाइजेस जो है वो बहुत बेनिफिट्स देती हैं. पहली बात बैक पेन, दूसरे जो डिस्कम्फर्ट्स होते हैं जैसे क्रैम्प्स वगैरह आती है, एसिडिटी आती है, इससे आपको हेल्प मिल जाती है, सपोर्ट मिल जाती है. आपकी एनर्जी और आपका मूड, ये दोनों सही रहता है. जब आप एक्सरसाइज करते हो तो एक बोलते ना पॉजिटिव हॉर्मोन्स आपकी बॉडी में फ्लो होते हैं, उससे आपके मूड स्विंग्स वगैरह भी कंट्रोल में आ जाते हैं. बहुत इंपॉर्टेंट, इससे आपको नींद अच्छी आती है. मेरे एक्सरसाइज क्लास में जो भी मदर्स आती है, वी नॉर्मली डू इट 3 times a week, एंड दे ऑलवेज से के सोनाली व्हाई डोंट यू डू ऑल 7 days, बिकॉज द डेज दे कम फॉर एक्सरसाइज दे आर स्लीपिंग बेटर. सो इसके लिए आई टेल देम यू प्लीज थोड़ा सा खुद डू, ऑल डू इट ऑन योर ओन. सो मेक श्योर के यू ऑल्सो स्टार्ट एक्सरसाइज, बट ऑलवेज आस्क योर डॉक्टर फर्स्ट. एक्सेसिव वेट गेन नहीं होता,
स्टेमिना और मसल स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, डिलीवरी के टाइम पे बहुत ताकत लगेगी, तो ये आपकी डिवेलप हो जाएगी। जो भी प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस है वो थोड़े बहुत कम रहेंगे, क्योंकि अगर आप एक्सरसाइज करते हैं, आप फिट हैं, आप सही खाते हैं, तो जैसे यू नो छोटी छोटी चीजें थायराइड या डायबिटीज, ये सब आपको जनरली कम होंगे। लेबर और डिलीवरी में आसानी और रिकवरी जो है डिलीवरी के बाद वो जनरली जल्दी हो जाती है। थोड़ी बहुत एक्सरसाइजेस के मैं आपको फोटोग्राफ्स दिखा देती हूँ और आपको समझा देती हूँ कि आपको ये कैसे करने हैं। अगेन रिपीट बहुत जरूरी है, पहले आप अपने डॉक्टर से पूछ लीजिएगा बिफोर यू स्टार्ट एनीथिंग। कोई भी चीज जब आप स्टार्ट करते हो तो कोई जल्दी नहीं है, थोड़े से कर रहे हैं, 3-4 काउंट्स करेंगे शुरू शुरू में बस है। अगर कहीं कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप अपने आप को रोक लेंगे, राइट? तो पहली बात, अगर आप देख रहे हो इस पिक्चर में जो पॉस्चर है लेडी का, उसने अपने बैक को बिल्कुल स्ट्रेट रखा है। तो प्रेगनेंसी के टाइम पे अपने बैक को आपको स्ट्रेट रखना है, स्लाउच नहीं करना है, स्लंप नहीं करना, नहीं तो आपको बैक एक की प्रॉब्लम्स ज्यादा होंगी। तो फर्स्ट इज जो नेक रोटेशंस है, अभी ये एक फोटोग्राफ ऐसा है, बट नेक रोटेशंस कुछ इस तरह से लगते हैं, जैसे सर नीचे लेफ्ट पीछे राइट एंड बिल्कुल वापस नीचे, और बिल्कुल इसी तरह स्लोली करना है, कोई जल्दी नहीं है, क्योंकि आप जल्दी करोगे तो आपको हेड स्पिन होएगा, मतलब चक्कर आने का चांस है। ये दूसरी पोजीशन है जो आप कर सकते हो, स्पेशली इफ यू आर अ वर्किंग पर्सन, इफ यू आर वर्किंग ऑन अ कंप्यूटर अलॉट, तो एक ही पोजीशन में आपका हाथ रहता है, विच इज नॉट गुड। तो रिस्ट रोटेशंस वगैरह अगर आप करोगे दैट विल हेल्प। और अगर समझो सुबह उठ के, जब आप मॉर्निंग में उठते हो, आप एक जगह एक ही पोजीशन में सोए हो, तो ऐसे लगता है हाथ जकड़ गए हैं, बिल्कुल टाइट हो गए हैं, तो ये सारी एक्सरसाइजेस करने से आपको मॉर्निंग टाइम पे भी कंफर्ट मिल सकता है। बहुत ज्यादा एक जगह पे बैठना नहीं है, जनरली प्रेगनेंसी में हम बोलते हैं कि खड़े भी एक जगह पे ज्यादा मत रहो, मूवमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, नहीं तो खून जम जाता है। तो इसीलिए अगर आप समझो कार में कहीं जा रहे हैं, थोड़ा लॉन्ग डिस्टेंस हो गया, तो आप अपने ये जो पैर वगैरह हैं इस तरह से पॉइंट और फ्लेक्स और रोटेशन जो है एंकल्स के लिए अगर आप रेगुलरली करेंगे तो ये आपको उसमें भी हेल्प होगा। बट मैं आपको पोजिशन बता रही हूँ कि यहाँ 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 कर सकते हैं, बट एज अ रेगुलर प्रैक्टिस भी आप ये अपने रेगुलर रूटीन में कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि सिर्फ लॉन्ग डिस्टेंस कार में जा रहे हैं तभी करना है। ये एक लेबर पोजिशन है बटरफ्लाई, जिसको हम बटरफ्लाई पोजिशन बोलते हैं। अगर आपने ये पोजिशन ध्यान से देखोगे तो बैक बिल्कुल स्ट्रेट है, दोनों पैरों को साथ ले लिया है और नीज जितना आप नीचे कर सकते हो, तो इससे आपका जो पेल्विस है, जो जहां से बेबी को बाहर आना है, वो अच्छे से स्ट्रेच हो जाएगा, उसमें अच्छे से इलास्टिसिटी आ जाएगी। आई रिकमेंड कि जब आप टीवी देखने बैठते हो, जब आप फोन पे बातें करने बैठते हो, तो इस पोजिशन में बैठ जाओ। मे बी थोड़ा टाइम बैठो, फिर जब इफ यू फील अनकंफर्टेबल यू कैन मेक योर लेग स्ट्रेट एंड अगेन यू कैन पुट द लेग्स इन द सेम पोजिशन। ये तो सिटिंग पोस्चर है, बट इसको अगर आप ऊपर नीचे ऐसे करेंगे तो इसको हम फ्लैप बोलते हैं, तो उसमें वेरिएशन हो जाएगा। तो आप अपने नीज को ऊपर नीचे बटरफ्लाई की तरह, बटरफ्लाई विंग्स की तरह आप फ्लैप भी कर सकते हो। बैक पेन रिलीफ के लिए इसको इज अ वेरी गुड एक्सरसाइज कैट एंड कैमल। तो कोई भी फ्लैट सरफेस बेड पे नहीं करिएगा, बिकॉज इसमें बेड पे स्टेबिलिटी नहीं आती है, हाथ पैर ऊपर नीचे होते रहेंगे। तो फ्लैट सरफेस मैट पे अगर आप करेंगे तो बेटर है। तो दोनों मतलब जैसे बिल्कुल टेबल टॉप से शुरू करके पहले आप अपने बैक को आर्च कर रहे हैं और ऊपर की तरफ देख रहे हैं, फिर आप अपने बैक को कैमल की तरह राउंड कर रहे हैं और नीचे की तरफ देख रहे हैं, तो इससे आपके बैक पेन में बहुत रिलीफ आ जाएगा। ये भी बैक के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, अगेन फ्लैट सर्फिस पे आपको लेटना है और इस तरह से अपने बटक्स को लिफ्ट करना है और उस पोजीशन को होल्ड कर सकते हो आप 4 काउंट्स के लिए, 8 काउंट्स के लिए, और फिर रिपीट करिए। ये भी आपके बैक स्ट्रेंथनिंग, कोर स्ट्रेंथनिंग के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। लेग रेजेस जब आप स्टार्ट करते हो तो आप एक दोनों पैर आपके नीचे हैं और फिर एक पैर आप उठा रहे हो 90 डिग्रीज और फिर नीचे और फिर ऊपर एंड फिर नीचे। सो ये आपके अगेन पेल्विस के लिए है, लेबर प्रेपरेशन एक्सरसाइज है। सो इट विल हेल्प योर पेल्विस टू गेट मोर इलास्टिसिटी, यहां से आपके बेबी को बाहर आना है। स्क्वाट्स
जो प्रेगनेंसी में सब बोलते हैं करने के लिए, झाड़ू कटका कर लो, घर की सफाई कर दो, बाइक को निकाल देंगे, कितनी बार सुना है राइट। पर लेकिन प्रेगनेंसी में आई वुड रेकमेंड कि आप हाफ स्क्वाट्स करें, कोई भी फॉर्म चीज, जैसे अगर जैसे मैंने बिल्कुल स्ट्रांग सी कुर्सी रखी हुई है सामने, तो उस तरह आप अगर समझो नीचे आधे आधा टिल योर थाइज आर पैरेलल टू द ग्राउंड और लेग्स बिल्कुल वाइड अपार्ट, क्योंकि आपको अपने पेट को डिस्टर्ब नहीं करना, तो बिल्कुल हाफ नीचे जाना है और फिर आपको ऊपर जाना है। पोस्ट डिलीवरी के लिए अगर जो आपके आपको मैं टिप्स देना चाहूं, तो पहली बात, प्लीज कोई भी खाना नहीं खाना है, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं छोले नहीं खा सकते, राजमा नहीं खा सकते, यू नो ये सब बहुत सारी मिथ्स है। सिंपल सी बात है, डिलीवरी के बाद आपको सारा जो मैंने आपको डाइट प्रेगनेंसी का बताया वो सारी चीजें आपको खानी है। जनरली हम सुनते हैं कि डिलीवरी के बाद थकावट हो रही है, वीकनेस हो रही है, पीठ दुख रही है, बाल गिर रहे हैं, ये सब नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये हार्मोनल चेंजेस की वजह से थोड़ा बहुत होता है। हम नए बेबी को संभाल रहे हैं तो थकावट, टायर्डनेस, स्लीपलेस नाइट्स वेरी नॉर्मल, बट इफ आई कीप अ हेल्दी डाइट आई विल बी एबल टू मैनेज ऑल दिस बेटर राइट। कोई भी चीज एक्सेस में नहीं खानी, एंड आई एम गोइंग टू कम बैक टू घी अगेन ऑन दिस राइट, बिकॉज डिलीवरी के बाद ऑल्सो यू आर आस्क्ड टू ईट अ लॉट ऑफ घी। इफ यू ईट अ लॉट ऑफ घी इट इज गोइंग टू क्रिएट अ प्रॉब्लम राइट, बिकॉज यू विल अगेन पुट ऑन वेट। देयर आर सो मेनी टाइम्स आई सी मदर्स लुकिंग सो नाइस एंड स्लिम एंड ट्रिम ड्यूरिंग देयर प्रेगनेंसी एंड आफ्टर डिलीवरी दे बिकम रियली फैट, एंड द प्रॉब्लम इज नॉट द प्रेगनेंसी, द प्रॉब्लम इज द एक्सेसिव घी that is being fed to them and the sugary foods that are being given to them. Aapki body recover kar rahi hai, aap breastfeed kar rahe ho, so please crash dieting bilkul mat karna right. Weight loss hamesha hota hai, breastfeeding se to khas karke weight loss ho jata hai kyunki breastfeeding burns calories, but it is gradual. Think about it, aapko 9 months lage itna hai weight grow karne ke liye, wo baby banane ke liye कम से कम 6 से 7 महीने तो लगेंगे कि वेट लॉस आपका स्लोली और ग्रेजुअली हो जाए। पोस्टनेटल एक्सरसाइज में दो चीजें ध्यान रखनी है, आपकी अगर नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो आप एक्सरसाइजेस अबाउट 6 वीक्स मतलब 6 हफ्ते के बाद स्टार्ट कर सकते हैं। जब आप अपने डॉक्टर के पास विजिट के लिए जाते हैं, जो लास्ट चेकअप के लिए जाते हैं, उस टाइम पे आप डॉक्टर से पूछ लीजिए कि आपकी बॉडी अब ठीक है, फुली रिकवर्ड है, सो यू कैन स्टार्ट डूइंग योर एक्सरसाइजेस। एंड इन सिजेरियन बर्थ फुल एक्सरसाइजेस, आई एम टॉकिंग अबाउट मे बी गोइंग टू द जिम, जॉइनिंग अ ज़ुम्बा क्लास, डूइंग एरोबिक्स, ऑल ऑफ दैट, वेट लिफ्टिंग एट अबाउट 3 मंथ्स। द बेस्ट थिंग दैट यू कैन डू इज स्टार्ट विद अ वॉकिंग प्रोग्राम, क्योंकि वॉकिंग प्रोग्राम में ऐसा है कि इट इज सेफ एंड यू कैन मेक सो मच मिस्टेक्स इन दैट राइट। तो आप 15 मिनट से शुरू कर सकते हैं, स्लो वॉक से शुरू कर सकते हैं, फिर स्लोली स्लोली आप 15 मिनट लेकिन ब्रिस्क वॉक कर सकते हैं, तो यू कैन इंक्रीज योर ड्यूरेशन एंड योर इंटेंसिटी स्लोली। इफ यू आर गोइंग आउट विद योर बेबी, यू नो यू कैन वॉक विद योर बेबी ऑल्सो, बेबी को आपने प्रैम में डाला, आप वॉक के लिए जा सकते हो, देयर इज नो एक्सक्यूज ऑल्सो देयर। बट अदरवाइज अभी फिलहाल वी वुड रिकमेंड कि अगर आपकी डिलीवरी हो गई है या डिलीवरी जल्द होने वाली है एंड कोरोना वायरस सिचुएशन इज स्टिल नॉट सेटल्ड, तो आप घर पर ही कोई भी एक्सरसाइज, जैसे आपका टाइम अगर अलाउड है आपको एक्सरसाइज करना, तो घर पर ही आप सेफ एक्सरसाइजेस, बहुत सारे वीडियोस मिलते हैं, बहुत सारे एप्स है, कहीं पर भी आप अच्छे से एक्सरसाइज प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट इज कि लिसन टू योर बॉडी, किसी दिन बहुत थकावट हो रही है तो ठीक है नहीं की एक्सरसाइज, इट्स ऑल राइट, डोंट फील गिल्टी। But if it is happening every day, if you are feeling tired every day, then it is not a good idea, right? Then there is some problem. Then maybe you need to take care of your rest, you need some help, you should take care of your vitamins. I know ma'am has already told you ki delivery ke baad 3 to 4 months, take all your prenatal supplements. Don't forget yourself. It's very important. I am a mother of 2 children and I still think that I am also important, because if I am not well, how will my 2 children be well? Because to take care of the children, the mother needs her energy, the mother needs her stamina. Now this, as I told you in the beginning also,
This session has been brought to you by CodeLife. CodeLife is one of India's leading stem cell banks, and they are into cord blood banking. We have a special coupon for you, for all of you lovely participants who have listened to us with so much patience. It is coming to you from Bumberry, and Bumberry is an eco-friendly diaper. Imagine that, a diaper which can be washed. So you can have your baby in this kind of a diaper also. So you will be getting a coupon from Bumberry. The CodeLife team will get in touch with you shortly, in about 24 to 48 hours. Please allow us that much time. They will get in touch with you. They will provide you with this coupon. They will also talk to you about stem cell banking. If you can take a presentation, that would be really helpful. For all of you who take the presentation, you will also be getting a complimentary pregnancy program, which is online, which is taken by me. So it is an online program which I am managing. And now I have finished all that I needed to share, and I'm going to invite Dr. Binal back for questions. I have put my website address, my Instagram and Facebook IDs on the screen, and I also have a YouTube channel, which is the Pregnancy 360 Degrees. So I would request all of you to make a note of this, subscribe, and sign up to the various pages so that you will keep getting information from my end also. All right. So I'm going to move to the questions section. So, Dr. Binal, you're ready for all the questions? Oh, wait, let me just unmute you also. Ma'am, can you unmute yourself? Yeah, can you hear my voice now? I can hear your voice now. All right, just give me two minutes. I'm going to scroll to the top of the questions. There are lots of them. Sonali, thank you for the lovely session. I mean, thank you. There are lots and lots of questions. Okay. Before I forget, everybody, do attend to the CodeLife call, because they're also going to be providing you with a recorded version of this session. So you can then follow up with all the information there. Okay. Ma'am, here's your first question. How to reduce bloating in the first 3 months, especially while eating rice? How to reduce bloating? Bloating. Gas kind of a feeling. Okay. Then reduce the amount of rice which you are eating. Rice. No, very seriously. Generally, ma'am, what happens, and this has been my experience, is that when people eat a lot of one thing and they don't eat a balanced diet, then bloating happens. So it is a good idea that if you're eating dal and rice, for example, eat some vegetable also. So don't just eat dal chawal. Done, you know, that is the general culprit. So have dal, rice, have some vegetables with it. That will help you with your bloating. Right. Okay. Then next question is, what is the diet plan for gestational diabetes? Okay. Right. So now basically you have covered most of the things which is in the diet, but mainly for the gestational diabetes, we'll reduce the carb content of the diet. Like we'll ask her to reduce the sugar, the wheat, the rice. But as a substitute, Sonali has already mentioned that we can have a nachni, that is ragi and jau ka roti. And so you have to have low glycemic index substitutes. Like instead, like do avoid sugar, but you can have little bit of jaggery or honey. But avoid excessive sugar, no ice creams or fizzy drinks. But then definitely you can have natural drinks, like you can have buttermilk, you can have nariyal pani. Like fruits you can have, but then again the high glycemic index fruit like the mangoes and all you should reduce. But then other fruits you can take. So mainly for gestational diabetes, if you want to control your diabetes with just the help of diet, that is called the medical nutrition therapy. So you will have to reduce these things, the sugar, even suppose you are taking a protein powder, you can take the powder without the sugar, like the sugar-free protein powders are available. Right. But definitely you have to continue using your high protein things like the milk, the pulses, those things you need to continue taking, because you definitely need the growth of the baby, but you don't want your sugars to spike. Anything else, Sonali, you would like to add?
I would actually honestly tell them that they should sit down either with their doctor or with a proper dietitian and take a full plan. You know, because this is very random. Whatever we have discussed today, mothers, is basically healthy diet. मतलब हर pregnancy के लिए ये healthy है. लेकिन कोई specific नहीं है. जैसे अगर gestational diabetes है, thyroid है, hypertension है, twins है, तो इसके लिए थोड़ी special consideration चाहिए. तो इसीलिए आप डॉक्टर के साथ बैठे या डॉक्टर से रेफरेंस लेके रजिस्टर्ड डाइटिशियन के पास पर्सनल प्लान बनवा लीजिए. बिकॉज सिर्फ 9 months है यार, वी डोंट वांट टू टेक अ चांस विद द बेबी एट ऑल. आई एम प्लानिंग टू कंसीव दिस मंथ बट द कोविड सिचुएशन इज कंफ्यूजिंग मी. एनी सजेशन, शुड आई वेट फॉर फ्यू मोर मंथ्स? सो वन थिंग इज आई वुड लाइक टू कंफर्म दैट हैव यू स्टार्टेड योर फॉलिक एसिड फर्स्ट थिंग. I mean, that is a prenatal vitamin which you should start. So, so please start the folic acid. Second thing is, this coronavirus situation, it is shown that it as such does not affect the pregnancy in the sense that it is not that the pregnant ladies are more susceptible to corona. But at the same time, you know, depending on the situation in your family, like how the other family members are, how crowded your home is, whether you have all the facilities of, you know, getting an adequate good sources, supply and everything. If the situation is calm and comfortable, you can definitely plan and conceive. In fact, many of the people, you know, many infertility patients of mine, they have come to us with a positive urine pregnancy test due to the lockdown. Like both were at home, they were so relaxed and we had urine pregnancy test for. So initially we used to say that it's not a good time to become pregnant because the situation was very scary and very uncertain. Right? Especially in the initial 1 or 2 months, we asked our patients, we even did not give fertility treatment. Like we halted our treatments in the initial 2 months, like March and April. I told all my patients, ki bhi, postponed your planning for pregnancy for a while. But now, you know, situation is becoming under control and then we cannot predict how long this is going to last. So probably with due precautions of social distancing, hygiene and all, you can conceive. But then please start your folic acid if you are already planning to conceive. And all the best. So I am taking, I think I can answer this one, only a teaspoon of ghee and a glass of milk. No, my dear, ghee is not bad. You can take that. There is no problem. But like in overall, your ghee and fat intake should be limited. So don't just, you know, take that and take everything else also. That is not a good idea. Okay. All right, next question. Is it safe to put my laptop on my lap and work while I'm on the bed? I'm in the 10th week of pregnancy. Actually, it's not a good idea to keep anything because, you know, all these things tend to heat up. So even the laptop will heat up and it will heat. So anything in very close proximity to your pelvis is not a good idea. So use some, you know, a bed stool or something to place your laptop, but don't place it in your lap. Like even for males, you know, when for male infertility, we are asking them that don't put your laptops on your thighs because they are in the close proximity to the testicles. So same way, any growing cells are there, so don't expose them to excessive heat or any radiation. So as a matter of fact, even since you have given me this question, in a connection to this question, I would also ask you people to reduce your mobile usage. Like, because whatever radiations are coming, they are not good for the baby. So reduce your mobile usage and place the mobile away from your, when you're sleeping. So it should be away from you. So there is no need to carry your mobile all the time. Right. So even new, you know, garments are also going to come. They'll be launched, which are radiation free garments, which will protect the mother from the radiations. So reduce the mobile usage also. Right. So now I have two exercise questions. Second delivery also, ma'am, exercise has to start after 40 days or 3 months listening to your body. And during pregnancy, you will start exercise only when the doctor gives you the green signal, but definitely after 12 weeks, not in the first trimester. Ma'am, there's a question for you. I'm getting sleep paralysis while trying to sleep in the afternoon and I tend to wake up multiple times at night also. How to relax the body? Okay. I didn't get the first part of it. Sleep paralysis. Paralysis. So, I think basically kya hota hai, wo jakar jate hai, mungi lagti hai, that this, probably, that is my understanding. Is she talking about numbness, tingling and numbness in the limbs? She has written paralysis. This is my guess.
राइट सी मतलब अगर आपके हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं इन अ पर्टिकुलर पोजिशन सो प्रॉब्ली इट कुड बी ऑल्सो ड्यू टू सम डेफिशियंसिस ऑफ वाइटामिन्स नॉर्मली मेनी ऑफ आर फीमेल्स आर वाइटामिन B12 डेफिशियंट सो वी गिव देम B12 सप्लीमेंट्स प्लस द चेंज ऑफ पोस्चर एंड सर्टन सूक्ष्म क्रियाज यू नो सर्टन बेसिक एक्सरसाइजेस विच सोनाली हैड गिवन सम इमेजेस सो दोज एक्सरसाइजेस ऑफ यू नो कीपिंग द एंकल अप एंड डाउन ट्विस्टिंग योर रिस्ट सो ऑल दोज थिंग्स प्लस ट्राई टू रिड्यूस योर स्लीप इन द आफ्टरनून बिकॉज इफ यू विल स्लीप इन द आफ्टरनून ऑब्वियसली योर नाइट स्लीप इज गोइंग टू गेट डिस्टर्ब Right, so that is going to happen in some discomfort in the summer months and especially the last 8th and 9th month. It is like quite likely, you know, the discomfort while sleeping or you have to go frequently for the washroom. So all those things are natural, but try to reduce the afternoon sleep so that you can get more sleep at night. Anything else Sonali would like to add to this? No, I think the B12 was a very good point. If you can get your levels checked, but I think even if you ma'am prescribes it to you, you can start taking it. You don't need to get a test. It's a B group vitamin. It's a water soluble. So we never really can get excess of it with that quantity. That is, yeah. All right. So there is a mother in the 4th month of pregnancy. She wants to know if she can take honey and lemon water in the morning. Okay. For me, it's fine. Would you like to say anything to that? I'm fine with it. As long as you don't have gestational diabetes, then you cannot wake up in the morning and have honey. That would be my only clause. Then her next question is, I have a job as an assistant professor in MSU. So can I take a lecture of 1 hour continuously? Yes, you can. But basically, I would say just, you know, maybe sit down, stand up, move around. You know, don't just stand in one position and lecture. You know, just move around a little bit. Also, yeah. Can I... stairs. I'll tell you what my doctor told me about using stairs. She said, if your pregnancy is healthy, don't run up and down the stairs, but go up slowly, come down slowly. Don't get breathless. If you're climbing 2-3 floors, at every floor, stop. You can stop. Take a deep breath and then continue. So don't get like at the end of your flight of stairs. So yes, you can continue climbing stairs. Can I travel by auto and scooty, ma'am? आपने तो picture भी लगाया था auto scooty not allowed. See, so, basically what I'm trying to say is that jerk is to be avoided. Yeah. Now suppose and mainly you know button start vehicles are still okay. If it is a normal pregnancy, if it is a risky pregnancy, then it's a no-no. But right. If it is a normal pregnancy without any high risk, then between the 4th to the 6th month. A button start two-wheeler with a very short distance with a good road is still okay if you don't have an option. But no, you know, I mean, going fast or skidding or, you know, you have to be very careful because at the, you know, turnings, the bike can skid or suppose there is a bumper or some animal coming on the road, a cow or a dog. So all those things become scary and plus you should not have somebody sitting behind you, like pylon, matlab double sawari nahi chalana hai. So, जितना हो सके इतना टू व्हीलर अवॉइड करना है फोर व्हीलर इज नॉट एन इश्यू रिक्शा इज ऑल्सो एज सच नॉट एन इश्यू बट इन द रिक्शा वाला यू हैव टू से दैट ही शुड नॉट बी इन अ हरी टू ड्रॉप यू सो मतलब ही हैज टू यू नो ड्राइव द ऑटो कामली दैट्स इट राइट सो देयर आर अ लॉट ऑफ थैंक यू मैसेजेस ऑल्सो मैम आई एम नॉट रीडिंग देम थैंक यू फॉर अ लवली सेशन एंड ऑल दैट देयर इज वन मदर हू इज सेइंग आई एम 8 मंथ्स प्रेग्नेंट And doctor has suggested gaining 11 kgs, but I have lost 3 kilos. Is it okay? 8th month pregnant, and lost 3 kilos weight from the time that she has gotten pregnant. So obviously it is not good. There is a possibility, ma'am, that she was overweight when she started. And if her baby is developing well, I think she should come and just get that checked. And if that part is okay, then, might be okay. Yeah, so probably I would not like to give a general answer. I'll need to see the case individually, on individual basis. The doctor for this, because very important is the baby's growth, your starting weight of pregnancy. Because suppose if you were really obese, you know, I had once, ma'am, a case which was 94 kilos when she started. So in her entire pregnancy, gained only 2.5 kilos. The message that I got That's what even I do when the patient is obese to begin with. I tell her that 10 to 12 kg minimum is a weight gain for a normal weight lady. For you, I give you like, you know, probably a 6 kg or 8 kg limit. That is in the all 9 months. So that is fine.
Right. Okay, so I think out of time constraint, let's take one last question. We have one mother who's saying, I have a single loop of cord around my baby in week 35. Is it safe to wait for a long time now? Yeah, I mean, single loop of cord around neck, it's nothing to worry. And basically that cord may even come out if the baby, swims inside and rotates the other way around. But again, she's just 35 weeks. So right now she's not a term. So again, we will do a repeat sonography or a Doppler at 37 to 38 weeks. At that time, we'll see the situation of the cord. And even with a single loop of cord around the neck, we can go for a normal delivery. And plus, you can wait and there is no need to panic or to rush for the delivery. There is still time. Right. And one thing, ma'am, that a lot of mothers have asked me this, and I just like to add, the cord going around the baby's neck is not your fault. There is nothing that you have done, not any sleeping position. I've heard so many such myths that if I sleep like this with my hand up, the cord is going to go around the baby's neck. If I sleep on this side, the cord is going to go around the baby's neck. It is not like that. Your baby inside is playing football. So he is turning, rotating, somersaulting. He is going to wrap himself like a present inside and he's going to unwrap himself also. So it's not your fault. This happens. It's a part of nature. And as ma'am has told you, a single loop is very manageable. So a trial of labor is surely possible. Then whatever happens at that time, the doctors are there to help. All right. So I think we can go on and on like this. We'll be here the whole day. The rest of the questions you have, ma'am, you can go and ask in the OPD. You also have got my social media pages. You can post your questions there. I will answer them. And of course, you have the access. The Cord Life team will be in touch with you. So I'm going to say a very big thank you. Thank you, doctor, for joining us, sharing your valuable time. 1.5 hours. It's amazing. It's creditable. Thank you so much. So thanks, Cord Life, Sonali. And thank you all the participants. I hope it was worthwhile, this session. And you'll be happy to receive the video recording of this session as well. So thank you so much and wish you a very healthy and safe pregnancy, and soon your bundle of joy will be in your lap. Thank you. Already have a bundle of joy. They're going to grow up like mine and become 20 and 18 years old very soon. Absolutely. Yeah. Bye-bye and stay safe. Bye-bye.